बिलाल जी शेख, जुड़े कि नहीं? मैं चेक कर रहा हूँ। आपको बुलाओ थोड़ा सा।
Assalamu alaikum. क्या प्रॉब्लम है अब्दुल्लिंग मुनीर भाई को वो जैन हो रहे हैं वो मेरा मोबाइल उसी पे उस पे उन्होंने मैसेज भेजा पता नहीं क्या भेजा फिर मैं ले आउट करके फिर दोबारा जैन हूँ अब्दुल अलीम भाई हम मैं आपको होस्ट बना रहा हूं तो आप बिलाल क्या प्रॉब्लम है बिलाल क्या प्रॉब्लम है
अस्सलाम वालेकुम शेख, यहाँ पे मतलब ये सोम है शेख। अस्सलाम वालेकुम, मीटिंग लीव करवा के छोड़ी है मैंने। शेख साहब, मीटिंग में लीव कर। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده
يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بعد ہم تو سلات کے دینی بھائیوں اور ماں اور بہنوں جہاں کہیں سے بھی آپ ہمارے ساتھ زوم پر جوائن ہونے کی کوشش کر رہے ہیں یا جوائن ہو چکے ہیں شیخ عبدالعظیم کے موبائل سے موبائل کا نیٹورک صحیح کام نہیں کر رہا ہے تو وہ اپنے ایک ساتھی کے کمرے میں جن کا پروگرام آپ نے کل سنا تھا ان کے کمرے سے وہاں نیٹورک صحیح ہے تو ان کے موبائل سے کنیکٹ ہونے کی کوشش کر رہے ہیں دو چار منٹ لگیں گے انہوں نے کہا ہے انشاءاللہ جلد ہی کنیکٹ ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ اس مشکل کو جلد سے جلد آسان فرمائے آپ بھی دعا کیجئے کہ اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا یا فارج الہم وشف الغم مجیب دعوة المضطرین انت رحمان الدنیا والآخرة ورحیمہما فارحمنا برحمت تغنینا بها رحمة من سواک اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ شیخ کی اس مشکل کو جلد سے جلد آسان فرمائے اور آپ کو شیخ کے خطاب سے محظوظ فرمائے جی شیخ جب تک آپ اپنے دعویٰ سینٹر کے جو ہمارے دروس چل رہے ہیں ان کے متعلق بتا دیں لوگوں کو عزیز ساتھیو دینی بھائیو اللہ کا شکر ہے آج خادم الحرمین الشریفین کی حکومت مملکت سعودی عرب کی جانب سے آپ سب کو ایک خوشخبری ملی ہوگی کہ کل سے مملکت سعودی عربیہ کے حالات بالکل نارمل ہو جائیں گے اور لاک ڈاؤن بالکل 24 گھنٹے کے لیے بھی ختم ہو جائے گا اور ساری مسجدیں بھی کھل جائیں گی اور مکے کی مسجدیں بھی کھل جائیں گی جو اب تک نہیں کھلی تھیں 3 مہینے سے تو یہ خوشخبری ہے سب کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ دعویٰ سینٹر کی ہمارے ایکٹیویٹیز بھی ایز اٹ از پہلے کی طرح شروع ہو جائیں گی لیکن کچھ احتیاطی تدابیر کے ساتھ اور آپ سب کو میں خبر کرنا بتانا چاہتا ہوں کہ دعویٰ سینٹر میں اللہ کے فضل و کرم سے ایک تفسیر کا درس ہوتا ہے ایک اللہ کے اسماء گرامی قدر کا درس سال بھر چلتا ہے عقیدے کے باب میں اور اسی طرح سے صحیح بخاری کا بھی درس کتاب الایمان کا اور آج کل آن لائن ہمارا درس کتاب الفتن کا بھی صحیح بخاری کا شروع ہو چکا ہے اور 4 لیکچر اب تک ہمارے ریکارڈ بھی ہو چکے ہیں اور اللہ کے فضل و کرم سے اب یوٹیوب پر اپلوڈ بھی ہو گئے 3 لیکچر آج 4th لیکچر بھی انشاءاللہ اپلوڈ ہو جائے گا اسی طریقے سے ہمارے بہت سارے ساتھی جو اس زوم کانفرنسوں میں شریک ہو رہے ہیں ان کے بھی لیکچر یوٹیوب پر ہم بہت جلد اپلوڈ کر دیں گے اللہ کے فضل و کرم سے دعویٰ سینٹر میں اس کے علاوہ 14 زبانوں میں کام ہوتا ہے اور 11,000 سے زیادہ اب تک لوگ اللہ کے فضل و کرم سے مختلف ملکوں سے کے نان مسلم مسلمان بن چکے ہیں ان کی تعلیم و تربیت کا بھی انتظام ہوتا ہے اور جمعہ کے دن خصوصاً ان کے دوپہر اور شام کے کھانے کا بھی انتظام ہوتا ہے سارے جتنے طلبہ آتے ہیں تو 2 وقت کے ان کے کھانے کا بھی انتظام ہوتا ہے اور اس کے علاوہ بہت ساری مدینہ مکہ کے لیے نیو مسلموں کو زیارت کے لیے سال میں 1 سے 2 مرتبہ لے کے جاتے ہیں رمضان کے مہینے میں بھی 2-4 مرتبہ نیو مسلموں کو اور مسلمانوں کو جو مسلم بالاصل ہیں پیدائشی مسلمان ہیں ان کو عمرے بھی کروائے جاتے ہیں اور خاص طور سے جن کا حج فریضہ پہلا حج ہوتا ہے ان کو بھی ان طلبہ کو جو سال بھر مستقل پابندی کے ساتھ استقلال مزاجی کے ساتھ ان درسوں دعویٰ سینٹر کے درسوں میں حاضری دیتے ہیں ان کی حاضری رکھی جاتی ہے ان کو تقریباً فری میں حج کا کروایا جاتا ہے تو یہ سب دعویٰ سینٹر کی ایکٹیویٹیز ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے شیخ محترم ہم کنیکٹ ہو چکے ہیں مجھے ان کی تصویر نظر آ رہی ہے اللہ کا کرم ہو ہم نے دعائیں کی اللہ نے ادھر دعائیں کی ادھر سن لیا بہت بڑا اس کا احسان اور اس کا شکر ہے شیخ عبدالعظیم آپ ہماری آواز سن رہے ہیں السلام علیکم
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। माशाल्लाह तबारकअल्लाह, अल्लाह ताला ने आसान किया और अल्लाह के फजल करम से बड़ी दुश्वारियों के बाद इन्ना माल उसरी यसरा, चलिए बगैर किसी ताखिर के हम अब अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। शेख मोहतरम का नाम है हाफिज अब्दुल अजीम बिन अब्दुल अलीम उमरी मदनी। आपकी पैदाइश 7 दिसंबर 1977 की है। आप रियासत कर्नाटक में बेंगलोर के नजदीक हुस्कटा मकाम नाम का एक मकाम है, वहां से आपका ताल्लुक है। आपने हुसूल इल्म के लिए हिंदुस्तान के मारूफ और मशहूर दरसगाह जामे दरअसलम उमराबाद में हिफ्ज कुरान के लिए आपने वहाँ शुभ हिफ्ज है, वहाँ आपने 1988 में कुरान मजीद हिफ्ज किया। उसके बाद दरस निज़ामी की तालीम के लिए आपने जामे दरअसलम ही में तकरीबन 1996 में 1996 में आपने फजीलत का कोर्स पास किया। फिर वहां से आला तालीम के लिए मदीना जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा का रुख किया। कुल्लियतुल हदीस में आपने वहां से बीए किया 2002 में। फिर आपने चेन्नई जो मद्रास यूनिवर्सिटी है 2009 में वहां से आपने एमए किया है। और इसके अलावा आपके बहुत सारे इल्मी मुशारकात भी हैं। उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी जो मक्का मुकर्रमा में है, वहाँ एक आपको पता है कि मुमलका में मुख्तलिफ हफ्ते मनाए जाते हैं, उस्बुअ शजरा, उस्बुअ मुरूर, उस्बुअ तकाफा, इस तरह के बहुत सारे हफ्ते मनाए जाते हैं। तो उसमें तकाफती हफ्ते में आपने मुशारका किया था, शिरकत की थी। इसी तरह से जामिया इस्लामिया मदीना मुनव्वरा में इस्लाम और मुसलमानों के हक में ममलकत सऊदी अरब की जो खिदमात हैं, उन खिदमात के तज़किरे के ताल्लुक से एक कॉन्फ्रेंस हुई थी, आलमी कॉन्फ्रेंस, उसमें भी आपने शिरकत की थी। हर साल हिंदुस्तान में मरकज़ी जमात अहले हदीस जमीयत अहले हदीस की सालाना कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें भी आप खिताब फरमाते हैं और कई खिताब मैंने आपके उस कॉन्फ्रेंस के मैंने खुद सुने हैं। आपके असातिज़ा की फहरिस्त बड़ी लंबी है, चूंकि हम काफी ताखिर हो चुका है प्रोग्राम, तो आपने अरब असातिज़ा से भी फैज हासिल किया है, जिनमें मशहूर डॉक्टर अब्दुल्ला बिन मुसाइद ज़हरानी, शेख डॉक्टर अब्दुर्रज़्ज़ाक बिन अब्दुल महसिन बिन अल-अब्बाद अल-बदर, शेख डॉक्टर अब्दुस्समद बिन बकर अल-आबिद, डॉक्टर इसी तरीके से मुसाइद बिन मुसाइद अल-हुसैनी, इसी तरह शेख डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम अस-सहिबानी, शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अश-शमरानी, शेख डॉक्टर मोहम्मद बिन हादी अल-मदखली, इन तमाम अरब मशाइख से आपने फैज हासिल किया है। इसी तरह से जामे दरअसलम उमराबाद जनूब हिंदुस्तान की एक मशहूर और मारूफ दरसगाह है, वहाँ बड़े बड़े मुहद्दिसीन और उलमाए किराम और मुफस्सिरीन से आपने फैज हासिल इल्मी फैज हासिल किया है, जिनमें मशहूर और मारूफ हस्ती हैं जो मेरे उस्ताद भी हैं, शेख ज़हीरुद्दीन असरी रहमानी मुबारकपुरी और शेख उत तफसीर वहाँ के हाफिज सैयद अब्दुल कबीर उमरी, और मेरे भी उस्ताद है शेख हाफिज हबीबुर्रहमान आज़मी उमरी मदनी, ये शेख बिनबाज और शेख अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में से हैं। अल्लाह उनको सेहत, इन तमाम उनमें से कुछ वफात पा चुके हैं, शेख अब्दुल कबीर और शेख ज़हीरुद्दीन वगैरह, तो शेख हाफिज हबीबुर्रहमान को अल्लाह ताला सेहत वाफियत से नवाजे और उनके इल्म से उम्मत को फ़ायदा पहुँचाए। शेख अनीसुर्रहमान आज़मी उमरी मदनी, ये भी शेख के असातिज़ा में से हैं। शेख डॉक्टर अब्दुल्ला जौलम उमरी मदनी, जो इंशाल्लाह अगले हफ्ते के हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ में रहेंगे, ये जामे दरअसलम के मुहद्दिस हैं और सही बुखारी का आप दर्स देते हैं वहाँ पर। शेख डॉक्टर सईद अहमद उमरी, इन तमाम असातिज़ा से आपने फैज़ हासिल किया है। आपकी मौजूदा जो हालिया खिदमात हैं, जामे दरअसलम उमराबाद में माहदुद्दावा के नाम से एक माहद है, जिसमें तलबा को दावत की ट्रेनिंग दी जाती है और फील्ड वर्क भी कराया जाता है,
तो उसके आप मुदीर हैं और साथ ही साथ तफसीर और हदीस के आप उस्ताद भी हैं। शहर बेंगलोर के मशहूर जामा मस्जिद चार मीनार मस्जिद के नाम से मारूफ है, उसके आप खतीब हैं और हफ्तावारी एक प्रोग्राम अमेरिका के उर्दूदार तबके के लिए होता है और ये तरबियत और इस्लाही खिताब होता है, इंटरनेट के जरिए से आप उनको भी खिताब फरमाते हैं। बेंगलुरु शहर में एक कुलियतुल हदीस मौजूद है, उसकी मजलिस शुरा के आप रुकन भी हैं। तो ये कुछ मुख्तसर सा आपका तारुफ है, अल्लाह आपकी खिदमत को कबूल फरमाए और आपको सेहत व आफियत से नवाजे, आपका शरह सदर फरमाए, आपके इल्म से हमें फैज हासिल करने की तौफीक अता फरमाए और मुझे और आप तमाम जो जूम में हमारे साथ शरीक हैं सुन रहे हैं और इसके बाद भी ये लेक्चर जो यूट्यूब पे डाला जाएगा लोग सुनेंगे, उन तमाम को आपके इल्म से हमें फायदा उठाने की तौफीक अता फरमाए। सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व जज़ाकुमुल्लाह खैर फअर्जु मिन फ़ज़ीलतिकुम फलयतफ़ज़्ज़ल मशकूरन। शेख का माइक ऑन कीजिए। बिलाल बिलाल शेख का माइक ऑन कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، إنما يخشى الله من عباده العلماء. معزز السامعين الكرام، मैं इस मौके पर सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करता हूँ जिसने सोशल मीडिया के इस प्लेटफॉर्म पर मुझे आप सब भाइयों के साथ इकट्ठा होने और कुछ देर आपके सामने गुफ्तगू करने की सआदत बख्शी है। मैं शुक्रगुजार हूँ जद्दा जालियात के तमाम ही जिम्मेदारान, खुसूसन हमारे मोहसिन मौलाना इनायत रहमान साहब मदनी हफिज़हुल्लाह का, जिन्होंने ये ज़रदीन मौका और ये सआदत मुझे अता की है। मुझे मुंतज़िमीन की जानिब से एक उनवान भी दिया गया है जिस पर मुझे गुफ्तगू करनी है और मेरा उनवान जैसा कि आप सब ने ऐलान में पढ़ा है कि उलमाए किराम का मकाम और मर्तबा और उनके हुकूक, बड़ा वसी मौजू है। चूंकि मैं पहले ही से मीटिंग ज्वाइन करने में ताखीर कर चुका हूं तो मैं कोशिश करूंगा कि कम से कम वक्त में अपने मौजू को समेट सकूं ताकि जो दूसरे मेहमान मुकर्रर हैं हमारे इस प्रोग्राम के उन्हें ज्यादा जहमत इंतजार ना होने पाए। मोहतरम भाइयों, उलमा का मकाम और मर्तबा और उनके हुकूक, ये उन्वान अपनी जगह बड़ा अहम उन्वान है, इसलिए कि जो मुआशरा, जो समाज, जो मुल्क, जो शहर, जो आबादी उलमा की कदर करती है, उलमा का एहतराम करती है, उलमा को उनका मुकाम देती है, वो मुआशरा बड़ा सुरखरू होता है, दीनी एतबार से बड़ी तरक्की करता है, उस मुआशरे की नई नस्लों की तरबियत सही नहज पे होती है। और अगर मुआशरे में उलमा को उनका मकाम, सही मकाम न दिया जाए, उलमा की इज्जत ना हो, एहतराम ना हो, तो दीनी एतबार से ऐसा मुआशरा बहुत पीछे चला जाए। भले से दुनियावी एतबार से वो कितनी तरक्की क्यों ना कर ले, हमारी कामयाबी का असल मेयार दीन है। दीन के बगैर दुनियावी कामयाबी कामयाबी नहीं। हम बड़े बड़े डॉक्टर्स पैदा कर ले, इंजीनियर्स पैदा कर ले, लॉयर्स पैदा कर ले, साइंटिस्ट पैदा कर ले, लेकिन अगर हमारे मुआशरे में अच्छे उलमा ना हो, रब्बानी उलमा ना हो, बाखलाक उलमा ना हो और उन उलमा का की इज्जत ना हो, उन उलमा का एहतराम ना हो, ऐसा मुआशरा एक कामयाब और मिसाली मुआशरा नहीं कहला सकता।
इसलिए शरी मीजान और शरी मेयार के एतबार से कामयाब मुआशरे के लिए जरूरी है कि उस मुआशरे की क़ियादत उलमा के हाथ में हो। अच्छा देखिए, चूंकि हम उलमा के मकाम और मर्तबे पे अभी गुफ्तगू करने जा रहे हैं, तो मैं एक गलत फहमी का इजाला पहले कर देना चाहता हूं। उलमा कौन, ये खुद एक बहुत बड़ी गलत फहमी है। हम में से बहुत सारे हर तकरीर करने वाले को आलिम समझ बैठते हैं, ये हमारी बहुत बड़ी गलत फहमी है। याद रखिए, तकरीर, हर तकरीर इल्म नहीं हुआ करती और हर मुकर्रर आलिम नहीं हुआ करती। आलिम जिसकी इज्जत, जिसके मुकाम और मर्तबे की गुफ्तगू आज हम करेंगे, जिसके मुकाम और मर्तबे पे रोशनी आज हम डालने जा रहे हैं, इस आलिम से वो आलिम मुराद है, वो शख्स मुराद है जो किताबो सुन्नत का गहरा इल्म रखता हो, किताबो सुन्नत की अच्छी फहम रखता हो, अरबी जबान से वाकिफ हो, इस्तिदलाल और इस्तिंबात के उसूल से आशना हो, बेशतर नुसूस उसके सब बेशतर नुसूस का इस्तेहजार हो उसके सामने, और सबसे बढ़कर आलिम सिर्फ इल्म का नाम नहीं है, आलिम वो है जिसके इल्म से पहले उसका अमल बोलता हो, उसका उसका कैरेक्टर बोलता हो और उसके अखलाक बोलते हो। जिसके इल्म में गहराई नहीं, किताबो सुन्नत पे जिसकी गहरी नजर नहीं, नुसूस का जिसे इस्तेहजार नहीं, जज्बे अमल जिसकी जिंदगी में नहीं, अखलाक नबवी उसके शब रोज में नहीं, ऐसे शख्स को आलिम का लकब देना ये इल्म की तौहीन है, ये उलमा की तौहीन है। और मुझे माफ कीजिए, आज ये गलती हम कर रहे हैं। हर तकरीर करने वाले को, हर चिल्लाने वाले को, हर चीखने वाले को हम आलिम का टाइटल दे देते हैं, जिसकी वजह से मुआशरे के जो संजीदा बाअदब और गहरा इल्म रखने वाले उलमा हैं उनका मकाम और मर्तबा बहुत मजरूह हो रहा। इससे मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करते हुए जिन उलमा के मकाम और मर्तबे की बात आज हो रही है, ये वो है जिनके इल्म से पहले अमल बोलता हो, अखलाक बोलते हो और जो वाकई शरीयत की गहरी फहम और समझ रखते हो, किताबो सुन्नत पे उनकी नजर अमीक होती। सच कहें, इस जमीन पर अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे खुश नसीब तबका अगर किसी का है तो वो इन्हीं उलमा का। अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद कारे नबुव्वत को आगे बढ़ाने वाला, नबवी मिशन को तरक्की देने वाला तबका यही उलमा का तबका होता है। उलमा दीन के मुहाफिज होते हैं, उलमा दीन के दाई होते हैं, उलमा दीन के मुबल्लिग होते हैं, उलमा दीन के निगहबान अमीन होते हैं, इसीलिए उनका मकाम और मर्तबा भी बहुत अजीम होता है। पुरानी मजीद पढ़ते जाइए, अल्लाह अकबर, आप देखेंगे जा बजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अहले इल्म के सिलसिले में, उलमा के सिलसिले में उनके मकाम और मर्तबे को आशना करने वाली आयतें मुख्तलिफ सूरतों में और मुख्तलिफ नाहियों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान की। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि मकाम और मर्तबे की अगर बात करें, दरजात की बुलंदी की अगर बात करें, तो कौन है इस जमीन पर जो इनकी हम नवाई कर सके, जो इनका हम पल्ला हो सके, जो इनके दोष बदोश चल सके। अंबिया व रसूल अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद रुतबा है तो इन्हीं अहले इल्म का है। قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ। ऐ पैगंबर, पूछिए इनसे, इल्म वाले और बेइल्म बराबर हो सकते हैं क्या? कभी इल्म वाले और बेइल्म बराबर नहीं हो सकते। इल्म वालों का मकाम ही कुछ और है, उनका दर्जा ही कुछ और है और उनका रुतबा ही कुछ और है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात की सबसे अजीम हकीकत, जिसे हम अकीदे तौहीद कहते हैं, तौहीद से बड़ी हकीकत इस कायनात में कोई नहीं। इस कायनात की इस अजीम हकीकत की शहादत और गवाही देते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उलमा की गवाही को अपनी और अपने फरिश्तों की गवाही के साथ जोड़ा।
जब अल्लाह ताला ने ये फरमाया शहीद अल्लाह व अन्नहु ला क़ाइमन बिल क़स्त, फरमाया कि शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्ला अल्लाह, गवाही देता है तौहीद, अपनी वहदानियत की शहादत खुद अल्लाह देता है, अपनी वहदानियत की गवाही खुद अल्लाह देता है, उसके फरिश्ते देते हैं, वह उलुल इल्म और उसके बंदों में से जो इल्म वाले हैं उलमा देते हैं। अल्लाह अकबर, गौर कीजिए ये क्या सआदत है, ये कैसा शरफ है, ये क्या दर्जा है, ये कैसा एजाज है, ये कैसा इनाम है, ये कैसी खसूसियत है और ये कितना बड़ा इम्तियाज है कि रब्बुल आलमीन अपनी वहदानियत की गवाही देते हुए अपनी और अपने फरिश्तों की गवाही के साथ वो अपने बंदों में से उलमा की गवाही को जिक्र करता है कि मेरे बंदों में से जो जी इल्म है, अहले इल्म है, उलमा है, उनसे पूछो, वो गवाही देंगे, उनका इल्म गवाही देगा, उनका इल्म बोलेगा कि मैं एक हूं और अकेला हूं और क्यों हूं, उलमा बोलेंगे। ये कितनी बड़ी सआदत की बात है, ये जहां शरफ और एजाज की बात है इस आयत में उलमा के लिए, वहीं जिम्मेदारी की भी बात है कि वो आलिम आलिम नहीं हो सकता जो तौहीद की दावत न देता हो। आलिम की अव्वलीन और पहली जिम्मेदारी ये है कि वो अल्लाह के बंदों को अल्लाह इलाह वाहिद की तरफ बुलाए। तो वो ये आयत उलमा की जिम्मेदारी भी बताती है और उलमा को जो मिला हुआ एजाज है उस पर भी दलालत करती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अपने बंदों में से जो उलमा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें हक इताअत अता किया, हक इताअत रखते हैं उलमा। हाँ, यह और बात है, मुतलक इताअत नहीं, मशरूत इताअत, मशरूत इताअत। उलमा जब तक किताबो सुन्नत के तर्जमान हैं, उनकी इताअत वाजिब है। उलमा जब तक वहय इलाही के तर्जमान हैं, उनकी इताअत वाजिब। अल्लाह अकबर। और कीजिए, या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउ अल्लाह व अतीउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो, रसूल की इताअत करो और उलुल अम्र की इताअत करो। गौर कीजिए, अल्लाह और रसूल की इताअत में दीन मुकम्मल हो गया, फिर ये जो कहा जा रहा है कि उलुल अम्र की इताअत करो, ये उलुल अम्र कौन है? इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने कहा कि ये उलमा है। उलुल अम्र के दो तबके इसमें आते हैं, एक उलमा एक हुक्मरान। कहा कि उलुल अम्र की इताअत करो। और कीजिए, अल्लाह ने उलमा को हक इताअत अता किया है कि जब तक वो किताबो सुन्नत के सच्चे तर्जुमान बने हुए हैं, वही इलाही के अमीन हैं, मफादात की रौ में बहे बगैर हक को हक कहते हो, ऐसे उलमा इताअत का हक रखते हैं। और बात है कि मशरूत इताअत ला ताअत लि मखलूक फी मासियत अल खालिक के कायदे के तहत। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर इस बात की भी शहादत और गवाही देता है, अमली एतबार से भी उलमा जिस दर्जे पर फाइज होते हैं, उस दर्जे पर बहुत कम लोग फाइज होते हैं। बंदगी में रब्बानी उलमा जिस बंदे पे फाइज हो, जिस दर्जे पे फाइज होते हैं, उस दर्जे पे बहुत कम बंदे फाइज होते हैं। जब रब्बुल आलमीन ने ये कहा इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ताला से उसके बंदों में सही मानों में अगर कोई डरते हैं, हक़े खशियत अदा करते हैं, तो वो उलमा। यहां भी वही बात, ये एजाज भी है और वही जिम्मेदारी भी है। कोई उलमा को बताया जा रहा है कि तुम्हारा मेयारे अमल बहुत नाजुक है, तुम्हारा मेयारे अमल बहुत ऊंचा होना चाहिए, तो एजाज भी इस आयत में और जिम्मेदारी भी बताई जा रही है। इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ताला से उसके बंदों में हकीकी मानों में उलमा ही डरते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह की मारिफत सबसे ज्यादा उन्हीं को हासिल रहती है। और मन काना बिल्लाह आरफ काना बिही अखफ, सलफ ने फरमाया जो अल्लाह को जिस कदर जानता है, पहचानता है, वो अल्लाह ताला से उसी कदर डरेगा भी। तो चूंकि उलमा को अल्लाह की मारिफत सबसे ज्यादा हासिल होती है, इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से सबसे ज्यादा डरने वाले भी ये होते हैं और होना चाहिए। कुरान मजीद के साथ साथ अगर अहादीस का तसफ्फो करेंगे
अल्लाह अकबर, अहादीस रसूल भी उलमाए किराम के मकाम और मर्तबे की वजाहत करती हुई जा बजा नजर आती है। ये कितनी बड़ी बात है, कितना बड़ा एहसास है कि प्यारे नबी ने उलमा को अंबिया का वारिस करार दिया जब आपने फरमाया कि وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءَ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَثُوا الْعِلْمَ। कहा कि उलमा अजीम इसलिए है, उलमा मोहतरम इसलिए है, उलमा मुअज्जज इसलिए है, उलमा काबिले तकरीम इसलिए है, उलमा से मोहब्बत इसलिए होनी चाहिए, उलमा से कुर्बत इसलिए होनी चाहिए, इसलिए कि इस जमीन पर उलमा वो अंबिया के वारिस हैं। अंबिया की छोड़ी हुई विरासत जो विरासत इल्म है, विरासत किताब है, विरासत हदीस है, इसके हकीकी वारिस उलमा हैं। وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَإِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ। विरासत में अंबिया दिरहम और दीनार नहीं छोड़ गए हैं, विरासत में अंबिया इल्म छोड़ गए हैं। इसमें पता चला वो आलिम आलिम नहीं कहला सकता जिसके पास दिरहम और दीनार जमा करने की जुस्तजू हो, इल्म से मोहब्बत ना हो, इल्म से लगाव ना हो, इल्म की रगबत ना हो, इल्म का शौक नहीं, सिर्फ दिरहमो दीनार का जिसके दिरहमो दीनार की मोहब्बत जिसके दिल में, वो आलिम नहीं कहला सकता। इसलिए कि विरासत नबुवत का तकाजा है कि ये जो हकीकी मीरास है वही वही इलाही और किताबो सुन्नत की शक्ल में, सबसे ज्यादा आलिम को चाहिए कि इसको अपनी जिंदगी का सबसे कीमती सरमाया समझे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस हजरत मुआविया बिन अबी सुफयान रजी अल्लाह अन्हु की मशहूर हदीस है जिसमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलिम को इस हैसियत से पेश फरमाया है कि ये वो बंदा है जिसके साथ अल्लाह ने खैर चाहा है, अल्लाह ने इसके साथ भलाई चाही है। जब आपने ये फरमाया मन युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, जिस बंदे के साथ अल्लाह का इरादा खैर और भलाई का होता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे को दीन की समझ अता कर देता है, दीन का इल्म अता कर देता है। जो रब्बानी उलमा होते हैं, शरीयत की तशरीह करने वाले, किताब किताब व सुन्नत की तफहीम करने वाले, दीन की तबलीग करने वाले रब्बानी उलमा, ये रब्बानी उलमा दलील है इस बात की इनका इल्म, इनकी जुस्तजू, इनकी कोशिशें, इनके फतवे, इनके फिक, इनका इस्तिंबात, इनका इस्तिदलाल इस बात की दलील है कि अल्लाह ने इन बंदों के साथ खैर चाहा है, भला चाहा है, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन की समझ इन्हें अता की। अरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में उलमा के तबके को इस हैसियत से भी बशारत सुनाई है, ये जो तबके है उलमा है ये हर नस्ल का सबसे बेहतरीन तबका है, उम्मत की आने वाली नस्लों में सबसे अफजल तरीन तबका उलमा का तबका है। जब आपने फरमाया يَحْمِلُ هَذَا الْعِلْمَ مِنْ كُلِّ خَلَفٍ عُدُولُ يَنْفُونَ عَنْهُ تَحْرِيفَ الْغَالِينَ وَانْتِحَالَ الْمُبْطِلِينَ وَتَأْفِيلَ الْجَاهِلِينَ, आपने फरमाया इस इल्म किताब व सुन्नत को, इस इल्म की अमानत को आने वाली नस्लों में से वो लोग उठाएंगे जो उन नस्लों के सबसे बेहतर लोग होंगे, जो इस किताब व सुन्नत के इल्म को लेने के बाद, किताब व सुन्नत के इल्म को हासिल करने के बाद गुलू करने वाली तहरीफात का मुकाबला करेंगे, बातिल परस्तों के बातिल दावों का मुकाबला करेंगे, जाहिलों की गलत तावीलात का मुकाबला करेंगे। और कीजिए, इस हदीस में प्यारे नबी ने उलमा को उदूर करार दिया कि आने वाली नस्लों में इल्म किताब व सुन्नत को उठाने वाला जो तबका है वो उस नस्ल का सबसे बेहतरीन तबका है। उलमा के वजन को, उलमा की अहमियत को, उलमा का वजूद कितना माना रखता है, इस हकीकत को कायनात की बेजबान मखलूकात भी समझती है। उलमा की अजमत का एतराफ कायनात की बेजबान मखलूकात को भी है, इंसानों को तो करना ही है, कायनात की बेजबान मखलूकात भी। इसीलिए तो प्यारे नबी ने फरमाया وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ حَتَّى الْحِيتَانُ فِي جُوفِ الْمَاءِ, आलिम के हक में दुआएं मगफिरत करती हैं वो सब मखलूकात जो आसमानों में है, जो जमीन में है, हत्ता के पानी में तैरने वाली मछलियां भी। पता चला
कि कायनात की बेजबान मखलूकात को भी उलमा की अजमत का एतराफ है। इसलिए मोहतरम भाइयों, तारीख पढ़ो, तारीख बताएगी अहले इल्म कैसे उनका एहतराम होता था, कैसे उनकी इज्जत होती थी। उलमा सलफ के नजदीक जो अहले इल्म होते थे, उन अहले इल्म की कदरदानी का मैयार क्या था, वो कैसे कदर किया करते थे, इज्जत किया करते थे। ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाहु अन्हु जब ऊंट पे सवार होके आते थे, इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु आगे बढ़ते और उनके उनके ऊंट की नुकैल थाम लेते और कहते, हाँ कदा उमिरना अन नफअला बिउलमाइना, हमें हुक्म है कि हमारे उलमा के साथ हम इसी तरह से इज्जत व एहतराम का मामला, वो भी हजरत इब्ने अब्बास के साथ वैसे ही करते थे और कहते थे, हाँ कदा उमिरना अन नफअला बिअहली बैत रसूलिना। हजरत ज़ैद बिन साबित भी वही एहतराम इब्ने अब्बास का, ये कहकर कि आप अहले बैत में से हैं और अहले बैत की इज्जत एहतराम का हुक्म हमें। और इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु इब्ने ज़ैद बिन साबित की इज्जत ये कह के करते थे कि आप तो हमारे उलमा में से हैं और आपकी इज्जत हमें इसलिए करनी आपके इल्म के सबब, आपके आलिम होने के सबब। खिलाफत अब्बासिया में खलीफे अब्बासी हारून रशीद की एक मरतबे रिक्का आमद हुई। रिक्का का जो शाही महल था, रिक्का के उस शाही महल में हारून रशीद उसके बाला खाने में सैरो तफरी कर रहे थे, साथ में लौंडी भी थी। देखा कि भीड़ है, कुछ भीड़ जमा हुई है, सैकड़ों की तादाद में लोग इकट्ठा हो गए हैं। हारून रशीद को जुस्तजु हुई कि मालूम किया जाए कि आखिर ये भीड़ किस लिए जमा हुई है। हारून रशीद को बाद में पता चला कि असल में ये भीड़ अब्दुल्ला बिन मुबारक आए हुए हैं। अब्दुल्ला बिन मुबारक दूसरी सदी हिजरी के जाने माने मुहद्दिस, जाने माने जाहिद, आबिद, मुहद्दिस, फकी, बड़े अल्लाह वाले, बड़ी नेक सालेह मुत्तकी और बुजुर्ग शख्सियत। हारून रशीद को पता चला कि अब्दुल्ला बिन मुबारक आए हुए हैं और अब्दुल्ला बिन मुबारक से मुलाकात के लिए ये अवाम का सैलाब उमड़ आया है। ये सुनना था कि हारून रशीद के साथ उनकी जो लौंडी थी उसने हारून रशीद से कहा कि बादशाह सलामत, सच कहूं बादशाह आप नहीं वो जो लोगों के दिलों पे हुकूमत करता है। मोहतरम भाइयों, सच्ची बात है, आलिम वक्त का बेताज बादशाह होता है, आलिम समाज का बेताज बादशाह होता है। उसकी हुकूमत लोगों के दिलों पे होती है, वो लोगों के दिलों पे हुकूमत करता है। अल्लाहु अकबर, ये कितना बड़ा एजाज है, ये कितना बड़ा मकाम और मर्तबा है जब एक आलिम मेहराब में खड़ा होता है, बहीसियत इमाम अल्लाहु अकबर कहता है, लोग नमाज शुरू करते हैं, अल्लाहु अकबर कहता है, रुकू में जाते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहता है, सब उठते हैं, अल्लाहु अकबर कहता है, सब सजदे में जाते हैं। और पीछे नमाज पढ़ने वालों में शहर का सबसे बड़ा डॉक्टर भी होगा, तालीम याफ्ता तबका भी होगा, बड़े बड़े असातिजा भी होंगे, बड़े बड़े साइंटिस्ट भी होंगे, कानूनदान भी होंगे, लॉयर भी होंगे। मस्जिद में आने के बाद वो सब के सब मुक्तदी बन गए। अस्पताल में डॉक्टर इमाम था, स्कूल और कॉलेज में हमारा जो उस्ताद है वो इमाम था। सबका मकाम और मर्तबा अपनी जगह, लेकिन अल्लाह के घर में इबादत के लिए जैसे ही इकट्ठा होते हैं, यहाँ सब पीछे हो जाते हैं, डॉक्टर पीछे, लॉयर पीछे, कानूनदान पीछे, ताजिर पीछे, मालदार पीछे, अमीर पीछे, सब पीछे, इमाम आगे रहता है। अल्लाहु अकबर, ये अजमत है इल्म की, ये अजमत है कुरान की। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत का मेयार ही ये बताया, या उम्मुल कौम अक़्रउहुम लिकिताबिल्लाह, जिसको कुरान मजीद सबसे ज्यादा याद हो, जिसको कुरान मजीद सबसे ज्यादा हिफ्ज हो, इमामत का हक भी उसे है, मेहराब में उसे खड़ा किया जाएगा। मोहतरम भाइयों, मैं
आखिरी में कुछ बातें उलमा के हुकूक के हवाले से कहकर अपनी गुफ्तगु समेटने की और खत्म करने की कोशिश करूंगा। मकाम और मर्तबे पे गुफ्तगु जो है बहुत तवील हो सकती है और ये मौजू ऐसा है जिसपे बारहा रोशनी डाली जाती है और उम्मीद है कि आपने बारहा सुना होगा और जो और मैंने जो भी नुसूस बताए वो कोई नई बातें नहीं, बारहा आप अहले इल्म से सुन चुके हैं। लेकिन अहम पहलू जो है ना हुकूक का, कुछ बातें हुकूक के सिलसिले में बताकर मैं अपनी गुफ्तगु खत्म करता हूं। जैसे मैंने कहा कि जो मुआशरा उलमा के हुकूक अदा करता है वो मुआशरा बड़ा सुरखरू होगा। क्या है ये हुकूक? हुकूक की भी एक फहरिस्त हो सकती है। मैं चार पांच हुकूक जिक्र करके अपनी बात खत्म करता हूं। पहला हक तो यही, इज्जत एहतराम, अदब, उलमा के साथ मुआमला करते हुए, उलमा से मसाइल पूछते हुए, उलमा से इल्म हासिल करते हुए, हर पहलू हर लम्हा उनके साथ अदब का मामला किया जाए, इज्जत का मामला किया जाए, एहतराम का मामला किया जाए, इसलिए कि आप हकीकत में इल्म की इज्जत कर रहे हैं, इल्म का एहतराम कर रहे हैं, इल्म के साथ अदब का मामला कर रहे हैं। एक आलिम की के साथ बेअदबी, ये इल्म के साथ बेअदबी। एक आलिम की तौहीन, इल्म की तौहीन। उलमा के साथ इज्जत व एहतराम का मामला कीजिए हमेशा। क्यों? इसलिए कि ये जो दर्जात हैं इनको मिले हुए, ये अल्लाह की जानिब से मिले हुए हैं। यरफ़ अल्लाहु अल्लज़ीन आमनू मिनकुम वल्लज़ीन ऊतुल इल्म दरजात। ईमान के साथ जो इल्म हासिल कर ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें रिफ़तें अता करता है। अन्नासु मआदिन कमआदिन अज़्ज़हब वल फ़िद्दा खियारुहुम फिल जाहिलियत खियारुहुम फिल इस्लाम इज़ा फ़क़हु। जो इल्म हासिल कर ले, इस्लाम उसके उनके रुतबों को बहुत बुलंद करता है। तो लिहाजा इज्जत का मामला कीजिए, एहतराम का मामला कीजिए। मजलिस में एहतराम से बैठिए, मजलिस में अदब के साथ बैठिए। सवाल करना हो एहतराम से कीजिए, उलमा का इम्तिहान लेने सवाल नहीं करना। हाँ, उलमा को आजमाने के लिए सवाल नहीं करना, कंफ्यूजन पैदा करने के लिए सवाल नहीं करना, कितने पानी में है जांचने के लिए सवाल नहीं करना, इनका इल्म कितना गहरा है देख नहीं। सवाल किया जाता है जानने के लिए, वो काम उलमा का है। किसके इल्म को जांचना वो उलमा का काम है, वो उलमा की जिम्मे। आपका काम है जो मसला नहीं मालूम है वो पूछिए, बस अलु अहल दिक्र इन कुंतुम ला तालमून, नहीं जानते हो तो जानने वालों से पूछो। तो लिहाजा इज्जत और एहतराम का मामला कीजिए उलमा के साथ। दूसरी चीज, उलमा की अमानत उलमा को दीजिए। उलमा की अमानत गैरे उलमा के हवाले न कीजिए। मेंबर उलमा की अमानत है, मेंबर पे गैर आलिम को ना खड़ा कीजिए। मेहराब उलमा की अमानत है, मेहराब पे उलमा को खड़ा कीजिए। मनसबे इफ्ता उलमा की अमानत है, मनसबे इफ्ता उलमा को दी। आप देखो, दीन की खिदमत करने का हक सभी को है, सभी दीन की खिदमत करे, आप इस्तेफादा सभी से कीजिए, लेकिन जो अथॉरिटी है दीन के मामले में वो हमेशा आलिम की होनी चाहिए। और वो आलिम होता है, आलिम को उसका यह हक दीजिए, मुआशरा बहकेगा नहीं। फतवे पूछे जा रहे हैं हलाल और हराम के, और वो भी गहरे मसाइल ऐसों से जो आलिम नहीं है, जो अरबी जबान जानते नहीं है। ये मुआशरे की बहुत बड़ी भूल है। मैं माफ करना, मैं किसी की खिदमत की मैं हौसला शिकनी नहीं कर रहा हूं। दीन की खिदमत सभी कर सकते हैं, लेकिन हर एक का अपना एक दायरा होता है, हर एक अपने दायरे के अंदर रहकर खिदमत करे तो बहुत अच्छी बात है। हलाल और हराम के फतवे और गहरे मसाइल पे गुफ्तगू करना ये किबारे उलमा का काम है, उनके लिए छोड़ देना चाहिए। उलमा की अमानत उलमा को दीजिए, और ऐसी चीज में आलिम पर कभी गैर आलिम को तरजीह न दी। एक आलिम का हक ये भी बनता है कि आलिम से अगर कभी गलती हो जाए, देखो हर आलिम से गलती होती है, लिकुल जवादिन कब हुआ वाले कुल सारे में नब हुआ, हर शह सवार कभी ना कभी ठोकर खाई जाता है। कोई मासूम नहीं अंबिया की बात, आलिम से गलती हो जाएगी।
कभी गलत मसला निकल गया जबान से जी, गलती जब भी हो जाए, और या फिर उसकी जाती जिंदगी में समझिए, आलिम को तो बिल्कुल बेदाग होना चाहिए और मुआशरे का सबसे अच्छा इंसान होना चाहिए अखलाक किरदार और अमल में, लेकिन फिर भी इंसान है, अगर गलती हो गई उज्र तलाश कीजिए, गलतियों की तशहीर ना कीजिए, किसी आलिम से गलती हो गई पूरे एहतराम के साथ उसके गलत कौल को गलत फतवे को छोड़ दीजिए, तोहीन ना कीजिए। उलमा का एक हक ये भी है कि आप जब उलमा से पूछते हैं, इस्तिफादा करने जाते हैं, तो ला अदरी कहने का हक दीजिए आलिम को। जरूरी नहीं कि आप पूछ रहे हैं तो वो बताए, जरूरी नहीं कि हर आलिम हर मसला जाने। इसीलिए आलिम को यह हक दीजिए कि जो मसला उसे नहीं मालूम है उस पर वो बर्जस्ता कहे और निडर होके कहे मुझे नहीं मालूम, और जो आलिम ला अदरी कहता है आपसे मुझे नहीं मालूम, बाद में बताऊंगा, पूछ के बताऊंगा, उस आलिम की इज्जत करो, वो अल्लाह से डरने वाला शख्स, जिसकी जबान पे ला अदरी कभी ना आए, कभी ना आए, बस फतवे दिए जा रहा है, फतवे दिए जा रहा है जी, अंदाजे से बस तीर चलाया जा रहा है, तो ऐसे शख्स से मोहतात हो जाए। हमने शेख बिन बाज रहमतुल्लाह अलैह को ला अदरी कहते हुए सुना, हमने शेख अब्दुल मोहसिन अब्बाद हाफिज़हुल्लाह को लादरी कहते हुए सुना, और आज भी आप मस्जिद नबवी में जाइए शेख के हल्के दर्स में, शायद कोई दिन ऐसा ना गुजरे या कोई हफ्ता ऐसा ना गुजरे जिसमें लादरी का ये जुमला शेख मोहतरम से आपसे सुनने को ना मिले। ये असातीन इल्म, ये वक्त के मुहद्दिस, ये वक्त के रब्बानी उलमा, जिनके हल्के दर्स में बैक वक्त सैकड़ों हजारों मुस्तफिदीन होते हैं, किस शान से वो ला अदरी कहते हैं। एक तो ये उनका तकवा है और दूसरा मुआशरा वैसा है, वो मुआशरा ला अदरी कहने से वहां की आवाम ऐसी है कि आलिम उनकी नजरों में गिर नहीं जाता और बड़ा हो जाता है। इसलिए मोहतरम भाइयों, कोई भी आलिम कहे मुझे नहीं मालूम या बाद में बताता हूं, समझ जाओ वो अमानतदारी से इल्म को आप तक पहुंचा रहा है, अमानतदारी से फतवा दे रहा है, और जिसकी जबान पे कभी ला अदरी ना आए, डरो ऐसे शख्स से इल्म हासिल करने। एक और चीज, एक और बात उलमा के हुकूक में से, कि उलमा की हैबत बरकरार रखना चाहिए। दो तबके लोगों के दिलों में इन दो तबकों की हैबत बरकरार रहनी चाहिए, एक है उलमा और एक है हुक्मरान। ये दो तबके ऐसे हैं, इन दो तबकों की हैबत जब तक अवाम के दिलों में रहेगी, मुआशरे को बड़ा खैर हासिल होगा। अगर हमने उलमा की तौहीन करके, हुक्मरानों की तौहीन करके, उलमा के खिलाफ बरमला बोलना, हुक्मरानों के खिलाफ बरमला बोलना, लोगों के दिलों से अगर इन दो तबकात की हैबत हमने खत्म कर दी, मुआशरे में फसाद के बड़े दरवाजे खुल जाए। इसलिए उलमा और हुक्मरान, इन दो तबकात की हैबत लोगों के दिलों पर कायम रहनी चाहिए। कभी किसी आलिम के साथ ऐसा सुलूक ना कीजिए जिस सुलूक से उलमा की हैबत लोगों के दिलों से रुखसत हो जाए। और फिर इसी से मिलती जुलती बात, जब कभी किसी भी आलिम के सिलसिले में मनफी तबसरा सुने, कोई उनकी शान में तनकीस कर रहा है, तो याद रखिए आलिम का हक है आप पर कि आप दिफा करें उनकी जानिब से, दिफा करें। कोई नाहक गुफ्तगू कर रहा है किसी आलिम पर, बेजा गुफ्तगू कर रहा है, बेजा तनकीद कर रहा है, और आप मजलिस में बैठे हुए खामोश बैठे, नहीं, उलमा का हक है। शरीयत तो भाई हमें ये हुक्म दे दी, ये तालीम दे दी, एक आम मुसलमान, अगर कोई शख्स खामखा किसी आम मुसलमान की इज्जत नीलाम कर रहा है, किसी आम मुसलमान की तौहीन कर रहा है, खामखा बेजा तनकीद कर रहा है, शरीयत हमें हुक्म दे दी है कि उसका दिफा करें हम, अगर हम मिसाली मोमिन है। जब आम मुसलमानों का यह हक है तो आलिम बदरजा वाला यह हक रखता है, तो दिफा कीजिए। और आखिरी बात जिसे कहकर अपनी गुफ्तगु मैं खत्म करता हूं और समेटना चाहता हूं, याद रखिए आजकल लफ्जिशें हो जाती हैं, लेकिन अफसोस है एक तबका ऐसा है जिनकी मजलिसों में सिवाय उलमा की गीबत के कोई और चीज, जब वो जमा होंगे उलमा की गीबत,
जब वो बैठेंगे किसी ना किसी आलिम पे तनकीद तबसरा, उलमा का काम उलमा को उलमा पे छोड़िए, किस पे जरह करना है, किस पे तनकीद करना है, ये जरूरी है और ये काम उलमा का है। आम नौजवान जी और उनकी मजलिसों का मौजू ही ये रहे उलमा पे जरा उलमा पे तनकीद, मैं ऐसे नौजवानों से कहना चाहूंगा सलफ ने जो कहा इत्तकू लुहूम अलउलमा फइन लुहूमहुम मस्मूमा, उलमा का गोश्त खाने से बचो कि उलमा का गोश्त बड़ा जहरीला होता है, मतलब जहर खा जाओगे तो हलाक हो जाओगे। उलमा की गीबत करना उलमा के गोश्त खाने के बराबर है, गीबत तो आम मुसलमान की भी नहीं होनी चाहिए, चे जाए कि उलमा की हम गीबत करें, समझ रहे ना। हाँ किसी के अंदर शर है उस शर से आगाह करना भी जरूरी है और ये काम उलमा का है, किबारे उलमा का, उन पे छोड़िए। ये क्या है कि हमारी मजलिसों में हमेशा मौजू यही रहे, जब भी दो अफराद जमा हो तो किसी आलिम पे बहस करेंगे नसरुल्लाह सलामत अलैहिया, और बसाओकात वो आलिम ऐसा होगा कि उसी के जरिए इनको अल्लाह ने हिदायत दी हो और उसी पे जो है वो जरह करते होंगे, ये एक फितना है इससे बचिए। मैं चूंकि मीटिंग में मैंने ताखिर से ज्वाइन किया है तो मैं ज्यादा बोलने का हक भी नहीं रखता हूँ और शायद मैं ज्यादा बोल चुका हूँ, मैं अल्लाह माफ करे। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला जो भी बातें कही गई है अगर उसमें कुछ खैर है तो रब्बुल आलमीन मुझ कहने वाले को भी और आप सभी सुनने वालों को अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और कोई बात गलत मेरी जबान से निकली हो तो ये शैतान की जानिब से है, अल्लाह माफ करे मुझे। मैं शुक्र गुजार हूँ जिद्दा जालियात के तमाम ही जिम्मेदारान का, खुसूसन फजीलतुल शेख इनायत रहमान मदनी हफिज़हुल्लाह का कि जिन्होंने ये मौका ये जर्री मौका और ये सआदत मुझे बख्शी। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको हम जो भी कहते और करते हैं उसमें इखलास की तौफीक अता फरमाए और जो भी मनफी जज्बात हमारे दिलों में पैदा होते हैं रब्बुल आलमीन उससे हमारी हिफाजत फरमाए, उसके अंजाम से अल्लाह ताला बचाए। आमीन सुम्मा आमीन واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خير كثر الله خيركم يسر الله امركم متعكم بالصحه والعافيه الله رزقكم الله رفع الله شانكم وعز الله مقامكم جعله الله هذا العمل جعل الله هذا العمل في موازين حسناتكم اللهم शुक्रन शेख मोहतरम शुक्रन अहसन अल्लाह इलैकुम शकर अल्लाह लकुम गफर अल्लाह लना व लकुम अल्लाहुम्मा आमीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू व अलैकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह खैर शेख, हमारे साथ फजीलत शेख हाफिज अब्दुल अजीम उमरी मदनी हाफिजाउल्ला उलमा का मकाम व मर्तबा और इनके हकूक पर दरस दे रहे थे। बेहतरीन अंदाज में शेख ने अपना अपने कम वक्त में इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपना मुद्दा जो है बयान किया माशाल्लाह तबारकअल्लाह। अब हमारे दूसरे मुकर्रर जो है वो हैं फजीलत शेख मोहम्मद मुस्तफा नदवी मदनी हाफिज़ुल्लाह। चूंकि वो टाइम हो चुका है और मैं जद्दा दावा सेंटर के ऑपरेटर से पूछ रहा हूँ कि क्या शेख ने ज्वाइन किया है। जी उन्होंने ज्वाइन किया है लेकिन उनका अभी माइक कनेक्ट नहीं हुआ। फिलहाल देखें
जी एक्चुअली उनका उन्होंने स्क्रीन पे अपनी क्लिक करके वो माइक नहीं ऑन कर पाया अभी तक। शेख अगर आपको हमारी आवाज पहुंच रही है तो आप अपने अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आपके लेफ्ट हैंड साइड पे नीचे वाली साइड पे स्क्रीन पे माइक बना हुआ है जिस पे आप क्लिक करेंगे तो लिखा आएगा कॉल वायर डिवाइस ऑडियो। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपकी आपका माइक ऑन हो जाएगा। जज़ाकअल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख आपका माइक नहीं खुला हुआ तो आप इस तरह करें कि अपने कैमरे पे अपने स्क्रीन पर क्लिक करें, स्क्रीन पे आपकी लेफ्ट साइड पे नीचे वाली साइड पे माइक बना हुआ है कॉल वायर डिवाइस, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका माइक ऑन हो जाएगा। हमें आपकी आवाज़ नहीं आ रही। जज़ाकअल्लाह खैर। बिलाल खुल गया माइक उनका? जी माइक उनका खुल गया, मैं अनम्यूट कर रहा हूँ। जी शेख आपका माइक खुल गया। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी आपकी आवाज आ रही है। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख आपकी आवाज आ रही है। हेलो फैजान खान को आप सर्च कर ले, फैजान खान को उससे हम करेंगे आप। सॉरी जी चले सही, मैं फैजान खान को उनका खोल रहा हूँ कैमरा भी और उनका माइक भी खोल रहा हूँ। जी हाँ हाँ फैजान खान पे आप खोल दीजिए, फैजान खान पे आप ऑन कर दीजिए, उससे हम करेंगे। ठीक है लेकिन शेख आप थोड़ा सा ना आपका जहाँ बैठे हुए हैं लाइट नहीं है बिल्कुल। नहीं नहीं लाइट कर रहे हैं हम। माशाल्लाह ठीक है लाइट अब साफ है जी। ठीक है माशाल्लाह जी ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। ये शेख शुरू करें या आप तारुफ कराएंगे फिर शुरू करें? अभी तारुफ कराएंगे लेकिन बिलाल कनेक्ट हो गए हैं जिस पे वो कह रहे थे। जी जी पापा कनेक्ट है, मैं उनका दूसरा वाला जिससे अभी वो बात कर रहे हैं मैं म्यूट कर रहा हूँ ताकि आवाज जो है एको ना आए। इसको मैं बंद कर दिया सामने मेरे हेलो शुरू करें। फिलहाल ठीक है आप? हाँ बोलिए जी अब सही है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे साथ शेख फजीलत शेख मोहम्मद मुस्तफा नदवी मदनी हाफिजुल्लाह ज्वाइन कर चुके हैं।
थोड़े सी नेटवर्क में प्रॉब्लम हो रहा था, हम इसके लिए माजरत खां हैं। शेख का तारफ ये है कि आपने 1994 में दारुल उलूम नदवा उलमा लखनऊ से आलमियत और फजीलत की डिग्री हासिल की। 1999 में मदीना यूनिवर्सिटी से आपने फाजल की डिग्री हासिल की। उसके बाद आपने लखनऊ यूनिवर्सिटी से अरबिक में एमए किया। आप नूर फाउंडेशन लखनऊ के सदर हैं और जामिया अंसार लिल बनात के भी सदर हैं। आप एडिटर हैं 15 रोजा असलाफ के। आप लखनऊ के साबिक अमीर जमात अहले हदीस भी रहे हैं। कई अदारों के फाउंडर और मेंबर हैं। कई टीवी चैनल्स पर आपके प्रोग्राम आते हैं, स्पेशली पीस टीवी और आई प्लस टीवी के। तो चूंकि हम काफी लेट हो चुके हैं, हम शेख से दरख्वास्त करते हैं कि वो अपने लेक्चर का आगाज फरमाएं। आपका मौजू है इंसानी जिंदगी पर अकीदा तौहीद के असरात। फजीलत शेख मोहम्मद मुस्तफा नदवी मदनी हाफिज़ुल्लाह से दरख्वास्त है कि अपने लेक्चर का आगाज फरमाएं। जज़ाकुमुल्लाह खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जद्दा दावा सेंटर का ये दो रोजा ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस अल्लाह तबारक ताला इसे मुफीद बनाए, मुबारक करे और इसके मुंतजिम फजीलतुल शेख अबू सईद हफीजुल्लाह और बिरादर अबू बिलाल हफीजुल्लाह के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने भी हमको इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत का मौका दिया। ममलकत सऊदी अरबिया में दावा सेंटर्स का बड़ा अच्छा रोल है और ऑनलाइन इस्लामी तालीमात को फैलाने और कॉन्फ्रेंस के जरिए लोगों की तालीम तरबियत के लिए उन्होंने जो इंतज़ाम किया है, अल्लाह तबारक तआला इसे कबूल करे और इसे लोगों के लिए संगे मील बनाए। नाज़रीन किराम, हमारे लिए जो मौजू मुंतखब किया गया है वो है इंसानी जिंदगी पर अकीदे तौहीद के असरात। इंसानी जिंदगी पर अकीदे तौहीद के क्या असरात, इसे हमें और आपको बहुत अहमियत के साथ जानने की जरूरत है। आम तौर पर मुसलमान अकीदे तौहीद से आशना है, जानता है उसे, तौहीद के लफ्ज से आशना है, मानूस है ये लफ्ज उसके लिए, इसलिए बहुत ज्यादा गौर नहीं करता। मौजूदा हालात में पूरी दुनिया में इस्लामी तालीमात और खुसूसन इस्लाम की सही और बुनियादी तालीमात चूंकि निशाने पर हैं, इसलिए अकीदे तौहीद के सिलसिले में मालूमात हासिल करना और उसके बेहतर नतायज जो इंसान की जिंदगी और उसके नतीजे में समाज और सोसाइटी पर मुरतब होते हैं, उसे जानना बेहद जरूरी। हम आप इससे अगर वाकिफ होंगे तो दुनिया को हम बआसानी बतला सकेंगे कि अकीदे तौहीद के कितने अच्छे असरात हैं जो इंसान की जिंदगी पर मुरतब होते हैं। अकीदे तौहीद है क्या, सबसे पहले ये जानने की जरूरत है। अकीदे तौहीद बुनियादी तौर पर तीन चीजों को बैक वक्त बिना किसी तफरीक के, बगैर किसी कमी के तस्लीम करने का नाम है। अल्लाह सुबहानहु ताला जो इस कायनात का खालिक व मालिक है, उससे मुताल्लिक हमारा क्या तसव्वुर है, हम उसके बारे में क्या यकीन रखते हैं और हमारा उसके बारे में क्या रवैया है, क्या हमारी उसके बारे में एक तस्लीम शुदा हकीकत है, इसको अकीदे तौहीद कहते हैं। अल्लाह तबारक तआला की जात
के बारे में उलूहियत और उबूदियत यानी अल्लाह की जात को तने तन्हा अकेला हर तरह का बाख्तियार समझना, तमाम चीजों का कारसाज समझना। अल्लाह सुबहानहु ताला वही अकेला है खालिक व मालिक, वही कादिर मुतलक है, सब कुछ उसके बस में है और सारी चीजों को उसी ने बनाया है। कोई भी चीज दुनिया में ऐसी नहीं है जो अल्लाह तबारक ताला की कुदरत से बाहर हो या उसे चैलेंज कर सके। ये तस्लीम कर लेना कि अल्लाह सुबहानहु ताला अकेला है, अकेला खालिक व मालिक है, ये है अकीदे तौहीद का एक हिस्सा जिसको हम उलूहियत, अकीदे तौहीद का उलूहियत का बाप कहते हैं। दूसरा अकीदे तौहीद का हिस्सा है रुबूबियत। अकीदे तौहीद का दूसरा हिस्सा रुबूबियत भी उलूहियत का ही एक हिस्सा है, यानी उसी से जुड़ा हुआ है, अलग नहीं है। यानी जो खालिक व मालिक है वही हमारा रब है, वही हमारा पालनहार है। दूसरा हिस्सा जो अकीदे तौहीद से अलग हो करके एक मुस्तकिल हैसियत रखता है वो है अकीदे उबूदियत, तौहीद उबूदियत, कि अकेला अल्लाह है जो हमारी तमाम इबादतों का मुस्तहिक है, उसके अलावा कोई भी हमारी किसी किस्म की इबादत का मुस्तहिक नहीं है। अपनी उबूदियत में वो अकेला है, हक उबूदियत सिर्फ और सिर्फ उसी की है, उसमें जर्रा बराबर कोई शरीक नहीं। और तीसरी चीज है कि वो अल्लाह जो तौहीद उलूहियत और तौहीद रुबूबियत और तौहीद उबूदियत जिसकी सिफात है, उसका उसके अस्मा और सिफात में भी उसको तौहीद का लेबल दिया जाए, तौहीद को बाकी रखा जाए और ये तस्लीम किया जाए कि वो अपने अस्मा और सिफात में भी अकेला है, यकता है, कोई भी अस्मा और सिफात में उस जैसा नहीं है और न किसी को उस जैसा माना जा सकता। गोया कि महवर जो अकीदे का है वो अल्लाह सुबहानहु ताला की जात है और अल्लाह सुबहानहु ताला की जात बहैसियत इलाह के, बहैसियत हक के इबादत के और बहैसियत अस्मा व सिफात के, ये तौहीद का मग़्ज़ है। अल्लाह ताला की इस तौहीद की मारिफत हमें हासिल होगी अंबियाए किराम के जरिए, खुसूसन आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की उलूहियत, उसकी रुबूबियत, उसकी उबूदियत और उसके अस्मा और सिफात का बेहतरीन गुलदस्ता पेश किया, उसकी तशरीह की है, उसको समझाया है, उसे बतलाया है, उसे अपनी जिंदगी में अमल करके दिखलाया है कैसे अल्लाह को इलाह माना जाए, कैसे अल्लाह की उलूहियत का हक अदा किया जाए, अल्लाह की रुबूबियत का हक अदा किया जाए। ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें और आपको हासिल है। इसके जिंदगी पर असरात क्या हैं, ये आज हमारा मौजू है तौहीद की इस तफसील के साथ, ये मुख्तसर उसके तारुफ के साथ जो हकीकत में अल्लाह सुबहानहु ताला का तारुफ है, उसके असरात इंसानी जिंदगी पर क्या पड़ते हैं। पहला जो असर है इंसानी जिंदगी पर तौहीद का वो है कि इंसान अल्लाह को अपने खालिक को मालिक को जिसका वो बंदा है उसे तस्लीम कर लेता है, गोया कि वो सही चीज को तस्लीम कर लेता है। अल्लाह ताला ने इसी को फरमाया सनूरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक। अल्लाह ताला ने कहा कि ये मैंने एक जिम्मा लिया है कि मैं दुनिया में, कायनात में और इंसान के अपने अंदर ऐसे दलायल रखूंगा जिन्हें देख करके इंसान मजबूर होगा कि ये तस्लीम करे कि अल्लाह ही हक है। तो अल्लाह को हक तस्लीम कर लेना ये गोया कि इल्म का तकाजा पूरा करना।
इंसान के लिए शर्फ है, एक सच्चे इंसान होने की दलील है, एक सही इंसान होने की दलील है, एक ऐसे इंसान की दलील है जो इंसान सही चीज को तस्लीम कर ले, इस कायनात की सच्चाई को तस्लीम कर ले। इस कायनात में जहां इंसान बहुत ज्यादा भटक जाता है, गुमराह हो जाता है, हर वो बड़ी चीज जिसे अल्लाह ने अपने लिए निशानी बनाई, उस निशानी को वो अपना माबूद बना लेता है, अपना मस्जूद बना लेता है, उसके आगे झुक जाता है, उसे बड़ा तस्लीम कर लेता है, उसे नफा और नुकसान का जामिन समझ लेता है, उन सब से वो अलग होकर बेनियाज के अल्लाह की, जो हकीकी मानों में अल्लाह है, जो खालिक व मालिक है, जो उसकी इबादत का मुस्तहिक है, जो उसकी तमाम किस्म की इबादतों का मुस्तहिक है, उसे पहचान लेना, उसे तस्लीम कर लेना, ये इंसान के लिए सबसे शर्फ की बात है, और वो शर्फ से हासिल होता है अकीदे तौहीद को तस्लीम कर लेने से, उस सच्चाई को तस्लीम कर लेने से, सच को मान लेने से। तो गोया अकीदे तौहीद का जो पहला समरा और पहला फल है जो इंसान को मिलता है, वो ये कि इंसान सच्चाई को तस्लीम करने वाला बन जाता है। वो एक सजदा जिसे तू गिरा समझता है, हजार सजदों से देती है आदमी को निजात, भटकने से बच जाता है। दूसरा जो सबसे बड़ा इसका फायदा है अकीदे तौहीद का, कि अल्लाह तबारक तआला को तस्लीम कर लेने के बाद और अकीदे तौहीद के साथ अल्लाह को तस्लीम कर लेने के बाद इंसान के लिए इंसानी बिरादरी का तस्वूर कायम हो जाता है। गोया तमाम इंसान वो इंसान है, वो सब मखलूक है, वो सब मुहताज है, वो सब अल्लाह के लिए यकसा है, और हर इंसान बराबर है, हर इंसान को अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। तो इंसानी बिरादरी का तस्वूर, इंसानी बराबरी का तस्वूर, इंसान एक जैसा है इसका तस्वूर, ये अकीदे तौहीद के बाद ही वाज़े होता है। अकीदे तौहीद का दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा है कि इंसानी बिरादरी का तस्वूर पुख्ता हो जाता है, इंसान के मुहताज होने का तस्वूर पुख्ता हो जाता है, इंसान के यकसा होने का तस्वूर पुख्ता हो जाता है। और इसी से एक तीसरा फायदा है जो बड़ा नुमाया होकर सामने आता है कि इंसानी मुसावात का तस्वूर, इस कायनात में इंसानों के दरमियान मुसावात, ये एक नहायत ही जरूरी अहम है, जरूरी अमल है, जरूरत है इंसान की कि इंसान आपस में मुसावात को तस्लीम करे। लेकिन इंसानों का अलमिया ये है कि इंसानों ने इंसानी मुसावात को हमेशा ढाने की कोशिश की, इंसानों ने इंसानों को गुलाम बनाने की हमेशा कोशिश की, इंसान ने यह चाहा है कि दूसरे इंसान को अपने सामने सजदारेज होते हुए देखे, दूसरे को अपनी इबादत करते हुए देखे, दूसरे को अपने सामने झुकता हुआ देखे। ये इंसान की जो कमी है, और शैतान जिसके लिए बड़ा कोशा रहता है कि अगर इंसान इंसानों को अपना गुलाम बना ले तो ऐसी सूरत में इंसान का शर्फ खत्म हो जाएगा, इंसान की हैसियत खत्म हो जाएगी। ये वो पोजीशन है जिससे अकीदे तौहीद बचा लेता है, वो इंसानी मुसावात का तस्वूर देता है कि नहीं, इंसान इंसान बराबर है, हर इंसान इंसान के लिए यकसा है, इंसान को इंसान के सामने नहीं झुकना चाहिए। वो इंसान जो दूसरा इंसान है कैसे एक इंसान को गुलाम बना सकता है, कैसे उसे अपने सामने सजदारेज कर सकता है। तो इंसानी मुसावात, इंसानी बराबरी और इंसानी शर्फ में सभी इंसान शरीक हो जाते हैं, ये अकीदे तौहीद का एक तीसरा फायदा है, उसका नतीजा है, उसके असरात हैं जो इंसानी जिंदगी पर मुरतब। एक चौथा नतीजा जो अकीदे तौहीद का इंसानी जिंदगी पर मुरतब होता है वो है हमदर्दाना जज्बा, इंसान इंसान के लिए हमदर्दी का जज्बा उसी वक्त उभरेगा जब वो अपने से एक बरतर, अपने से एक ताकतवर, अपने से ज्यादा
और हर एतबार से मुस्तहिक के इबादत जात का तस्वूर करना। अकीदे तौहीद इंसान को यही सिखाता है कि तुमसे तुम्हारे जैसे इंसानों के साथ हमदर्दी का रवैया तुम्हारे अंदर होना चाहिए। हमदर्दी अगर तुम्हारे अंदर नहीं है तो इसका मतलब कि तुम अपने आप को अल्लाह तबारक ताला का सही बंदा नहीं बना सके। तौहीद को तस्लीम कर लेने का मतलब यह है कि दूसरे इंसानों के साथ तुम्हारे अंदर हमदर्दी का रवैया आना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्हें तौहीद की सबसे ज्यादा मारिफत हासिल थी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जो सरापा तौहीद के साचे में ढली हुई थी, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने दुनिया के सामने तौहीद को पेश किया, आप देखेंगे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के लिए सबसे ज्यादा हमदर्द थे, सबसे ज्यादा लोगों के लिए गमगुसार थे, सबसे ज्यादा उनके लिए अच्छे थे। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लोगों के प्रति जो रवैया था, ये अल्लाह की जात पर अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम कर लेने का नतीजा। अकीदे तौहीद के इंसान के अंदरून की एक कैफियत बदल जाती, उसके असरात मुरतब होते, इंसान अंदर से एक मुतमईन इंसान बन जाता है, वरना इंसान का अंदर हमेशा बेचैन रहता है। इंसान जिसे अल्लाह तआला ने बेपनाह सलाहियतों से नवाजा है, जिसे अल्लाह तआला ने अक्ल दी है, समझ दी है, दिल दिया है, सोचने समझने की सलाहियत दी है, इंसान अपनी इस सलाहियत की वजह से हमेशा बेचैनी का शिकार रहता है, हमेशा वो बहुत कुछ उधेड़ बुन में लगा रहता है। लेकिन अगर वो अकीदे तौहीद को तस्लीम कर लेता है तो उसका दिल मुतमईन हो जाता है, उसका दिल पुरसुकून हो जाता है, उसे गोया की एक सुकून मिल जाता है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की मारिफत से, तौहीद की हकीकत को समझ लेने से इंसान का दिल मुतमईन हो जाता है। क्यों? इसलिए कि वो बेचैनी उसका एक सेंटर हो जाता है, वो सारी चीजें जो उसके दिलो दिमाग में उधेड़ बुन होती हैं वो सब खत्म हो जाती हैं, और वो एक जात पर मुनहसिर होने की वजह से बड़ा मुतमईन हो जाता है। यहीं से अकीदे तौहीद इंसान के अंदर शुजात, बहादुरी और हौसला मंदी पैदा करती है। अकीदे तौहीद के नतीजे में इंसान बड़ा ही बहादुर हो जाता है। क्यों? इसलिए उसे किसी का खौफ नहीं होता, उसे किसी का डर नहीं होता है। अगर उसे किसी का डर है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का, अगर उसे किसी से खौफ है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह से। लेकिन वो जानता है कि अल्लाह वो खौफ और डर का मरकज ही नहीं है, बल्कि उम्मीद का मरकज है, हौसले का मरकज है, तकवीयत का मरकज है, सहारे का मरकज है, बहुत बड़ा सहारा है। और अल्लाह जिसका साथ दे उसका कोई कुछ नुकसान नहीं कर सकता है। ये तसव्वुर आ जाने के बाद इंसान के अंदर बहादुरी आ जाती है, शुजात आ जाता है, हिम्मत आ जाती है, और उसके नतीजे में इंसान एक हौसला मंद इंसान बन जाता है, एक ऐसा इंसान बन जाता है कि जिसकी वजह से उस इंसान से वो कारहाए नुमाया अंजाम पाते हैं, जिसे तारीख में हम असलाफ के कारनामों के जरिए पढ़ सकते हैं और जान सकते हैं। अकीदे तौहीद इंसान के अंदरून को और बहुत कुछ तब्दील करता है, और उस अंदरूनी तब्दीली पर हमारा और आप, हमारी और आपकी निगाह होनी चाहिए। अकीदे तौहीद इंसानी जिंदगी को इस एतबार से सबसे ज्यादा मुतासिर करता है कि इंसान इस कायनात में मुख्तलिफ हालात से गुजरता रहता है। कभी खुशी के हालात होते हैं, कभी परेशानी और गम के हालात होते हैं। ये जो हालात होते हैं इंसानी जिंदगी इससे मुतासिर होती है, इंसान इससे बेहद मुतासिर हो जाता है, बल्कि इंसान इस हद तक मुतासिर होता है कि वो अपनी जिंदगी में मायूसी का शिकार हो जाता है। अकीदे तौहीद इंसान को कभी मायूस नहीं होने देती। अल्लाह की जात और सिफात का जिसे इल्म, अकीदे तौहीद को जो तस्लीम करता हो, अल्लाह की जात की जिसे मारिफत हासिल हो, वो मायूस कैसे होगा? उसे यकीन है कि जिसने आसमान बनाया, जिसने समंदर और दरियाओं को बनाया, जिसने ये पहाड़ बनाए, जिसने ये फिजा बनाई, जिसने इंसान को बनाया,
जो आज भी खालिक कायनात है, कादर मुतलक है, और जो उसे सहारा देने के लिए तड़प रहा है, जिससे अगर वो लौ लगाए तो उसे उम्मीद रखनी है कि वो अल्लाह उसको सहारा देगा, कैसे वो मायूसी की तरफ जा सकता है। तो अकीदे तौहीद के नतीजे में इंसान कभी मायूस नहीं होता है, कभी वो मायूसी की तरफ नहीं जाता है। अगर मायूसी ने उसको घेरा भी है तो उसे अल्लाह का सहारा मिल जाता है, अल्लाह से उसका रिश्ता जुड़ जाता है। यही वजह है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमें मिलेगा कि दावत के मैदान में नहायत सख्त हालात आए, तकलीफ दे हालात आए, ऐसे हालात आए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बेबस इंसान की तरह नजर आने लगे। सामने आपके अंधेरा सा छा गया, ऐसा लगता था कि शायद अब क्या होगा, लेकिन अल्लाह की जात पर आपके यकीन ने, तौहीद ने आपको सहारा दिया और आपने अल्लाह से ये दुआ की कि खुदाया, ऐ बारे इलाह, अगर तू मुझसे राजी है तो दुनिया के नाराज होने का कोई गम नहीं। ये वो रिश्ता है तौहीद का, जो इंसान को मायूस कुन हालात में भी सहारा देता है और मायूस कुन हालात में अल्लाह से जिसको सहारा मिल जाए उसके हालात बदल जाते हैं, उसका अंधेरा उजाले में बदल जाता है, उसकी जुल्मत, उसकी तारीकी वो एक रोशनी में बदल जाती है और इंसान की जिंदगी रोशन हो जाती है। अकीदे तौहीद के असरात इसी पस मंजर में आइए और हम देखें कि इंसान की जिंदगी पर कितने अच्छे असरात होते हैं अकीदे तौहीद के। अकीदे तौहीद अगर वाकईतन समझ बूझ कर एहसास के साथ अगर इंसान हासिल करे, जानता हो कि अकीदे तौहीद है क्या, अल्लाह की जात और सिफात का उसे इल्म हो और अकीदे तौहीद को सोच समझ कर वो अपनी जिंदगी में दाखिल कर ले, यकीनन उसे ईमान की हलावत नसीब हो जाए, वो बड़ा ही मुतमईन हो जाएगा, उसकी जिंदगी बड़ी आसूदा हो जाएगी, उसके अंदर किनात होगा, उसके अंदर सब्र होगा, उसके अंदर इस्तेहकाम होगा, उसके अंदर खुददारी होगी, उसके अंदर मोहताजी नहीं होगी। क्यों? इस वजह से कि वो अल्लाह गनी है, उस पर उसे यकीन होगा, अल्लाह के अस्मा और सिफात का विर और अल्लाह के अस्मा और सिफात को इसीलिए इतनी अहमियत दी गई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा और सिफात को हमें और आपको बतलाया, कुरान मजीद में अस्मा और सिफात के हवाले से हमें और आपको बहुत सारी बातें बतलाई गई, हमें तरगीब दी गई, हमें याद करने की तरगीब दी गई, हमें उसे समझने की तरगीब दी गई। शर्त है कि हम अस्मा और सिफात को समझें, अल्लाह की जात को, अल्लाह की कुदरत को समझें और उसके तईं हक के उबूदियत को अपने समझें, अल्लाह का हक क्या है और हमारा अल्लाह पर क्या हक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने प्यारे उसलूब में बयान फरमाया था कि अल्लाह का बंदों पर हक ये है कि बंदा अल्लाह के अलावा किसी की इबादत ना करे, और बंदों का अल्लाह पर हक ये है कि अल्लाह तआला बंदे को जाये ना करे, अल्लाह तआला बंदे को बेसहारा ना छोड़ दे। तो अकीदे तौहीद अगर इंसान के दिलो दिमाग में है तो अपने आप को कभी बेसहारा नहीं समझता है, उसे एक मजबूत सहारा मिल जाता है, उसे एक ताकतवर सहारा मिल जाता है और उसके जरिए उसकी जिंदगी खुशगुन हो जाती है, बेहतरीन हो जाती है, अच्छी हो जाती है। ये अकीदे तौहीद का उसके ऊपर एक बड़ा असर मुरतब होता है, बड़े असरात इसके मुरतब होते हैं जो इंसान महसूस कर सकता है। अकीदे तौहीद के एक और नतीजा है जो इंसान की जिंदगी में जाहिर होता है, वो है अखलाक और किरदार की बुलंदी। उमूमी तौर पर हम अखलाक और किरदार की बुलंदी को अकीदे तौहीद से जोड़ने में तकल्लुफ महसूस करते, लेकिन आइए हम देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की जो बुलंदी थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बा अखलाक थे, आपके अखलाक में किसी किस्म की कोई कमी नहीं थी। अगर आप इसे गौर से पढ़ें और समझें और जानने की कोशिश करें तो उसकी तह में यही अकीदे तौहीद था, अल्लाह तआला की जात और सिफात का इकरार कर लेने के बाद और अल्लाह की उबूदियत को तस्लीम कर लेने के बाद
और अल्लाह के मासिवा तमाम चीजों से अपना रिश्ता काट लेने के बाद इंसान बाअखलाक इंसान है, क्योंकि उसे बदअखलाकी कभी रास नहीं आएगी, वो इंसानों के साथ बदअखलाकी नहीं कर सकेगा, इस वजह से कि उसका यकीन अल्लाह पर है, उसके दिल में तौहीद है, वो अल्लाह की इबादत में यकताइयत के साथ लगा हुआ है, तो कैसे मुमकिन है कि वो इंसानों के साथ बदअखलाक हो जाए, इंसानों के साथ उसका रवैया बुरा हो जाए, इंसानों के साथ उसका सलूक बुरा हो जाए, ये मुमकिन नहीं। अकीदा तौहीद इंसान की जिंदगी में आखरत का एहसास पैदा करता है। अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम कर लेने का क्या मतलब, वो अल्लाह जो इस कायनात में हमारा और आपका खालिक व मालिक है, वही हमारे मरने के बाद और इस कायनात के खात्मे के बाद मालिक यौमिद्दीन है। अकीदे तौहीद की बुनियाद आखरत के तसव्वुर पर है। अल्लाह की जात और सिफात को तस्लीम करने का मतलब है कि इस दुनिया और दुनिया के बाद को तस्लीम करना। अल्लाह की जात जिसके बारे में हमें ये यकीन है वल अव्वल वल आखिर, कि वही अव्वल है वही आखिर है, वही इब्तिदा है वही इंतहा है, ना उसकी कोई इब्तिदा है ना उसकी कोई इंतहा है, वही सब कुछ है। ऐसी सूरत में हम अपनी आखिरत को, अपने हिसाब किताब को, अपने रोजे महशर को याद रखेंगे, इसके असरात हमारी जिंदगी पर मुरतब होंगे। यही वजह कि आप सहाबे किराम की जिंदगी को देखें कि उनकी जिंदगी अकीदे तौहीद को तस्लीम कर लेने से पहले क्या कुछ नहीं थी, ऐसा कुछ उनका रवैया नहीं था, लेकिन अकीदे तौहीद उनकी जिंदगी में आया, तौहीद की दौलत से वो माला माल हुए, तो उनकी जिंदगी में अकीदे आखरत आया, आखरत का तस्वूर आया, अल्लाह के जजमेंट का तस्वूर आया, मालिक यौमिद्दीन का तस्वूर आया, अल्लाह तबारक तआला के इनामात का तस्वूर आया, अल्लाह तबारक तआला की सजा और पकड़ का तस्वूर आया, और उसका नतीजा ये हुआ कि उनकी जिंदगी की दुनिया बदल गई, उनकी इस दुनिया के, इस जिंदगी के हालात बदल गए, इस जिंदगी के रवैये बदल गए, अंदाज बदल गया। क्यों? इसलिए कि अकीदे तौहीद उनके दिलों में जागुजी हो गया, अकीदे तौहीद उनके दिलो दिमाग में बैठ गया और उसका असर उनकी जिंदगी पर पड़ा। बिल्कुल ऐसे समझिए कि आप अकीदे तौहीद को एक दरख्त मान लें और ये जो अमल की तब्दीली है ये उसके समरात है, उसका फल है। ये कैसे हो सकता है कि अकीदे तौहीद इंसान का मजबूत हो, दरख्त उसका मजबूत हो, तो उसके फल कैसे नहीं अच्छे होंगे, वो फल कैसे समरदार नहीं होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर अकीदे तौहीद इंसान का मजबूत है, अकीदे तौहीद को शऊरी तौर पर इंसान ने अपनाया है, अकीदे तौहीद को इंसान ने जाना है, अकीदे तौहीद को समझा है, अल्लाह की उलूहियत को तस्लीम किया है, रुबूबियत को तस्लीम किया है, उसकी अल्लाह तबारक तआला की उबूदियत को उसने तस्लीम किया है, अस्मा व सिफात को उसने जाना है और समझा है और इकरार किया है, तो यकीनी तौर पर इसके असरात उसके आमाल पर पड़ेंगे, उसके अफाल पर पड़ेंगे, उसके किरदार पर पड़ेंगे, उसके रवैये पर पड़ेंगे। ये हो नहीं सकता है कि एक फलदार दरख्त हो, तनावर हो, सही सालिम हो और उसके फल ना निकले। ये अकीदे तौहीद जब हमारे और आपके अंदर तनावर होगा, मजबूत होगा, अच्छा होगा, तो उसके फल भी जाहिर होंगे, और अगर कमजोर होगा तो गरचे हम अकीदे तौहीद को मानेंगे, गरचे हम अकीदे तौहीद को तस्लीम करने वाले होंगे, लेकिन उसके असरात हमारी जिंदगी पर मुरतब नहीं। आइए एक और चीज पर गुफ्तगू करते हैं, आज के हालात में अकीदे तौहीद के नताइज पर एक नए अंदाज में लोगों को बतलाने की जरूरत है, जिसे तारीख ने साबित किया है और हमारे असलाफ ने उसके सिलसिले में अपना किरदार पेश किया है। अकीदे तौहीद ये इंसान को वहमो ख्याल से आजाद कर आजादी दिला देता है, और वहमो ख्याल से आजादी इंसान को हकीकत पसंद बना देती है। दुनिया में आज साइंस का बड़ा रिवाज है, बड़ा रिवाज है, बड़ा नाम है। साइंस और तहकीक इंसान के लिए आज मेराज का दर्जा रखती है। आप जरा सोचें कि अकीदे तौहीद के पहले जिन लोगों के पास अकीदे तौहीद ना था वो वहमो ख्याल के असीर थे,
उसी में गुम थे, ख्याली बातों में, ख्याली तसव्वुरात में, वहम व ख्याल में। लेकिन जब अकीदे तौहीद आया, जब दुनिया ने अकीदे तौहीद को जाना और तस्लीम किया, जब बड़े बड़े हमारे उलमा मुफक्किरीन और वो लोग जो मुहक्किकीन थे, ऐसे लोग जब अकीदे तौहीद से सरचार होकर उन्होंने इल्म की राह को अपनाया, तहकीक के रास्ते को अपनाया, वहम व ख्याल की दुनिया से निकले, तो उन्होंने साइंस को हकीकत का जामा पहना। ये हकीकत है, दुनिया में इस बात को आना चाहिए कि दुनिया में अकीदे तौहीद से पहले मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तौहीद के तोहफे से पहले दुनिया में वहम व ख्याल पर टिके हुए लोग मौजूद थे। सारी गुफ्तगू ख्याली होती थी, वहमी होती थी, तसव्वुराती होती थी। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अकीदे तौहीद का पैगाम सुनाया और दुनिया अकीदे तौहीद से जुड़ गई, तो वो उलमा, वो बहसो तहकीक करने वाले जो इससे पहले यूनान के रास्ते से वहमो गुमान के घटाटोप अंधेरे में गुम थे, वो हकीकत की तरफ आ गए और उन्होंने दुनिया के सामने साइंस का, तहकीक का, इल्म का, फन का वो मेयार पेश किया, जिसके नतीजे में साइंस ने हकीकत का जामा पहना और तरक्की करते करते आज हमारे सामने इस शक्ल में मौजूद है। ये भी अकीदे तौहीद का एक तसव्वुर है। आप जरा तसव्वुर करें, वो सारे हमारे उलमा, वो सारे हुकमाए इस्लाम, वो सारे हमारे दानिशवरान, वो सारे लोग जिन्होंने इल्म तहकीक का सहारा लिया, वो सब के सब अकीदे तौहीद की बुनियाद पर, अल्लाह की जात और सिफात को तस्लीम करने की बुनियाद पर, इस कायनात को अल्लाह की मखलूक तस्लीम करने की बुनियाद पर इस कायनात में फैलते चले गए, दुनिया में बढ़ते चले गए, दुनिया को आबाद करते चले गए और इल्म तहकीक से दुनिया को रूशनास कराते चले गए। ये वो हकीकत है जिसकी तरफ भी आज अकीदे तौहीद के नतीजे में हमें और आपको समझना चाहिए, उसके असरात के पसे मंजर में हमें और आपको देखना चाहिए कि अकीदे तौहीद के ये असरात पूरी दुनिया पर बहुत अच्छे मुरतब हुए, जिसे दुनिया ने महसूस तो किया है लेकिन उस पर तारुफ की जरूरत। अकीदे तौहीद इंसान के अंदर एक और बड़ी तब्दीली लाता है, वो तब्दीली है दावत की तब्दीली, इस्लाह की। ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह की जात और सिफात से हमें वाकफियत हो जाए, हम अल्लाह की उबूदियत से सरशार हो जाएं, हमारी जिंदगी में तन्हा अल्लाह की इबादत आ जाए और हम लोगों को शिर्क करते हुए देखें? ये मुमकिन नहीं। अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम कर लेने का तकाजा ये है कि हम एक दाई बने, हम एक मुसलिह बने, हम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने वाले बने। अल्लाह तआसना लिनुखरिज मन शाअ मिन इबादति अलइबाद इला इबादति अल्लाह वहदा। ये सहाबे किराम का जो तसव्वुर था, जो अमल था, जो उनकी जिंदगी की हकीकत थी कि वो दावत के मैदान, अल्लाह की तरफ बुलाने के मैदान, अल्लाह की वहदानियत की तरफ लोगों को लाने के मैदान में सरगर्म हो गए थे, सरगर्दा थे, वो इसीलिए कि अकीदे तौहीद ने उनकी जिंदगी को अपने घेरे में ले लिया था, उनकी जिंदगी में अकीदे तौहीद रच बस गया था। ये अकीदे तौहीद का वो नतीजा था जिसे सहाबे किराम की जिंदगी में हमने और आपने देखा है, और उनकी जिंदगी जो बदली थी, तो दावत के मैदान में दूसरे इंसानों को अकीदे तौहीद की तरफ बुलाने के मैदान में वो एकदम लग गए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखें, क्या फरमाते हैं, लोगों मेरी मिसाल ये है कि मैं तुम्हारी कमर पकड़कर तुम्हें जहन्नम से बचाना चाहता हूँ। शिर्क से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डराया। अकीदे तौहीद की जो मुखालिफ चीज है वो शिर्क है, और शिर्क से इंसान को निजात दिलाना ये अकीदे तौहीद मानने वाले की जिम्मेदारी। अकीदे तौहीद को तस्लीम करने वाला वो शिर्क को कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकता है, वो शिर्क से कभी समझौता नहीं कर सकता है। अकीदे तौहीद के नतीजे में शिर्क देखकर उसे कुढ़न होगी और उसकी कोशिश होगी, ख्वाहिश होगी, वो कभी किसी तरह भी ये चाहेगा कि लोग शिर्क से
बाज आ जाए, शिर्क से दूर हो जाए, शिर्क से किनारा कशी अख्तियार कर ले, उससे अलग आ जाए, ताकि लोग शिर्क से दूर होकर अल्लाह की वहदानियत की तरफ आ जाए। अल्लाह के पैगाम को फैलाना और अल्लाह की तरफ दावत देना, ये अकीदे तौहीद के उन समरात में से है जो सहाबे किराम की जिंदगी में हमको और आपको मिलेगा। एक आखिरी चीज अकीदे तौहीद के असरात के तौर पर हम आपके सामने रखना चाहते हैं। उम्मीद है कि इस पर आप और हम सब गौर करेंगे और अपने ऊपर इसे तत्वीक देंगे। अकीदे तौहीद का एक बड़ा जो समरा और नतीजा है वो है अल्लाह के अहकामात के सामने सरे तस्लीम खम कर बिला चू चिरा अल्लाह तबार ताला के अहकामात को मान लेना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की शरीयत आखिरी शरीयत लेकर आए। ये शरीयत अल्लाह तबारक ताला की तरफ से है। तौहीद को मान लेने के बाद हमारी जिंदगी को इस शरीयत के ताबे होना चाहिए, हमें इस शरीयत का पाबंद होना चाहिए, हमारी जिंदगी इस शरीयत के सांचे में ढल जानी चाहिए। अल्लाह के अहकामात उसकी शरीयत ये हमारी जिंदगी में आ जाए, ये अकीदे तौहीद का बेहतरीन समरा है और इसे आप महसूस करेंगे असलाफ की जिंदगी में, इसे आप महसूस करेंगे सहाबा और ताबईन की जिंदगी में, इसे आप महसूस करेंगे अंबिया किराम की जिंदगी में, इसे आप महसूस करेंगे मुस्लिहीन की जिंदगी में, सलफ सवालहीन की जिंदगी में, कि उनकी जिंदगी अल्लाह की शरीयत की पाबंद थी क्योंकि वो अकीदे तौहीद पर पुख्ता थे, क्योंकि वो अकीदे तौहीद को अच्छी तरह जानते थे और तस्लीम करते थे, क्योंकि वो अकीदे तौहीद के दाई थे, क्योंकि वो अकीदे तौहीद को तस्लीम करते थे। इस वजह से अकीदे तौहीद के नतीजे में अल्लाह की शरीयत उनकी जिंदगी का एक ऐसा मजहर थी जिसे दुनिया ने देखा था और देख करके वो मुतासिर हुए थे, दुनिया मुतासिर हुई थी और उसने ये माना था कि ये है मुवाहिद, ये है अल्लाह की वहदानियत को मानने वाले, ये अल्लाह के परस्तार हैं, ये अल्लाह अकेले के इबादत गुजार हैं, क्योंकि अल्लाह के अलावा ये किसी को नहीं तस्लीम करते, तो अल्लाह की शरीयत के अलावा ये किसी शरीयत को भी तस्लीम नहीं करते। अल्लाह ताला हमें और आपको अपनी तौहीद पर कायम फरमाए। तौहीद रुबूबियत ये उमूमी तौर पर इंसानों के अंदर पाया जाता है, इंसानी तबीयत में पाया जाता है। इंसान इस कायनात को देख करके अपने आप को लाचार समझता है और कम से कम ये तस्लीम करता है कि हाँ कोई रब है, कोई इलाह है। लेकिन तौहीद रुबूबियत और तौहीद उलूहियत के नतीजे में तौहीद उबूदियत इंसान के अंदर आ जाए, ये अंबिया की दावत का करिश्मा है, यही दावत है, यही इस्लाह है कि तौहीद उलूहियत के जरिए, तौहीद रुबूबियत के सहारे हम इंसान को तौहीद उबूदियत की तरफ ले आए, अल्लाह के अकेले इबादत की तरफ ले आए। अल्लाह की अकेले इबादत करना ये इंसानी जिंदगी में तौहीद के समरात में से सबसे ताकतवर समरा है, सबसे बेहतर नतीजा है और यही दुनिया में नजर आया है। इंसान इंसानों की गुलामी से आजाद होकर अकेले अल्लाह की गुलामी को तस्लीम करने वाला बन गया, ये दरअसल इंसान का मेराज था, इंसानियत की मेराज थी, वरना इंसान इंसानों के अपने ही जैसे लोगों के सामने, बल्कि अपने बनाए हुए चीजों के सामने, अपने से बजाहिर दिखने वाली बड़ी ताकतवर चीजों के सामने अपने आप को ढेर कर देता था। ऐसा इंसान कितना कमजोर है, कितना लाचार है, कितना बेबस है, कितना कम समझ है, कितना नातवां है, ये इन हमें और आपको समझने और जानने की जरूरत है। इंसानी जिंदगी पर अकीदे तौहीद ने बड़ा असर डाला है, इस्लाम के अकीदे तौहीद ने दुनिया के तमाम मजाहिब पर असर डाला है, तमाम इंसानों पर असर डाला है, बड़ा ताकतवर है ये अकीदा। लेकिन जरूरत है कि इस अकीदे को हम खुद समझें, दूसरों को समझाएं, मुकम्मल समझें, अच्छे से समझें, सलफ़े सालहीन के नुक्ते नजर से समझें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीदे तौहीद को जैसा समझाया वैसे समझें। इसके असरात मुरतब हुए हैं हमारी जिंदगी पर, जितने ज्यादा गहरे होंगे
उतनी ही हमारी जिंदगी अच्छी होगी और उतना ही अकीदे तौहीद को लोग तस्लीम करेंगे। नाज़रीन किराम, ये आज की दो रोज़ा कॉन्फ्रेंस अल्लाह ताला इसे कामयाब फरमाए और जिन लोगों ने इसको मुनाकिद किया है अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर से नवाजे। यकीनन ये एक बड़ा काम है आज के हालात में कि हम जदीद वसाइल का इस्तेमाल सही कामों के लिए करें। और आप सब लोग नाज़रीन जो इससे जुड़े हैं, जद्दा दावा सेंटर से जुड़े हैं, वो तमाम लोग इन तमाम सेंटर्स को अहमियत दें, उससे दीन को सीखें और अपने माशरे और समाज में दीन को पहुंचाने, अकीदे तौहीद को पहुंचाने के लिए कमर बस्ता हूं। इस दावत को सीखने का मतलब है कि आप दाई बने, आप लोगों की इस्लाह का जरिया बने ताकि हमारे और आपके मीजान हसनात में इजाफा हो। अल्लाह ताला हमसे और आपसे काम ले अकीदे तौहीद को फैलाने का, अकीदे तौहीद को आम करने का। यकीनन इंसानी जिंदगी अकीदे तौहीद के नतीजे में बेहतर होगी, अच्छी होगी। मुसलमानों को चाहिए कि अकीदे तौहीद खुद समझें और दुनिया को अकीदे तौहीद का पैगाम सुनाएं। ये तौहीद का पैगाम बड़ा निराला पैगाम है, बड़ा अहम पैगाम है। इंसान की दुनिया इससे बदल जाएगी। मौजूदा हालात में जहाँ इंसान मायूसी का शिकार है, जहाँ इंसान इंसानों का गुलाम बना हुआ है, जहाँ इंसान अंदर से टूटा हुआ है, जहाँ इंसान एक के बजाय हजारों के आगे झुक रहा है, इन सब से इंसानों को निजात मिल जाएगी। इंसान बड़ा मुकर्रम और मुअज्जब हो जाएगा, इंसान खुशरफ मिल जाएगा अगर वो अकीदे तौहीद को समझ ले, उसे जान ले, उसे अपना ले, अपने खालिक को मालिक से उसका रिश्ता जुड़ जाए, उसे अंदरूनी सुकून मिल जाएगा और वो मुत्तहिद हो जाएगा, वो किनात पसंद हो जाएगा, शुजा हो जाएगा, बहादुर हो जाएगा, फिर उम्मीद हो जाएगा। ये सब ऐसी तब्दीलियां हैं जो अकीदे तौहीद के नतीजे में इंसान को हासिल होगी। एक ऐसा इंसान जो बेहतर इंसान होगा, खुश इंसान होगा, कामयाब इंसान होगा, अच्छा इंसान होगा। लेकिन शर्त है कि अकीदे तौहीद के तकाजे को पूरा करे, उसे अच्छे से समझे, उसे अच्छे से जाने। अल्लाह सुभान व तआला हम सबको अकीदे तौहीद को समझने की तौफीक अता फरमाए, अकीदे तौहीद को पुख्तगी से अपनाने की तौफीक अता फरमाए, अकीदे तौहीद में किसी किस्म की आमेदिश को कबूल न करने की तौफीक अता फरमाए और लोगों के अकीदे तौहीद को वाज़ह करने और उन्हें समझाने की तौफीक अता फरमाए। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم. جزاكم الله خير وأحسن الجزاء. زيلة الشيخ محمد مصطفى ندوي مدني حافظ الله انڈیا سے آن لائن ہم سے مخاطب تھے. آپ کا موضوع تھا انسانی زندگی پر عقیدہ توحید کے اثرات. माशाल्लाह तबारक अल्लाह शेख बेहतरीन तैयारी के साथ आए थे और बेहतरीन अंदाज में उन्होंने अपने मौजू को दबाया। आपने मौजू को कुरान और हदीस के दलाइल से इसका पूरा पूरा हक अदा किया। हम शेख के बेहद मशकूर और ममनून हैं जिन्होंने अपने कीमती वक्त से हमें नवाजा। अल्लाह ताला से दुआ गो है कि अल्लाह ताला इनके इल्म व अमल में खैर व बरकत अता फरमाए और अल्लाह ताला इनके इनको ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। आपको और आपके अहलो अयाल को और तमाम मुसलमानों को अपने हिफ्ज व अमान में रखे, आमीन या रब्बिल आलमीन। अब मैं फजीलत शेख अबू सईद अनायतुर रहमान हाफिजुल्लाह से गुजारिश करता हूँ कि वो उलमा और तमाम सामईन और सामियात का शुक्रिया अदा करें। फजीलत शेख अबू सईद अनायतुर रहमान उस्मान हाफिजुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। جزاكم الله خير فضيلة الشيخ محمد مصطفى ندوي مدني اللہ آپ کو خوش رکھے آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے آپ کو صحت و عافیت سے رکھے حفظكم الله اينما كنتم وانا كنتم ومتعكم الله بالصحة والعافية وجعل الله عملكم هذا في موازين حسناتكم رفع الله شانكم اعز الله مقامكم اللہ آپ کی اس نیکی کو قبول فرمائے اور جو بھی आपने मुसलमानों के लिए इस्लाम के लिए खिदमत की हैं और कर रहे हैं और आइंदा करने के आपके इरादे हैं
अल्लाह ताला उन तमाम खदमात को कबूल फरमा ले। हम जद्दा दावा सेंटर हय सलामा मुमलकत सऊदी अरबिया की जानिब से फजीलत शेख हाफिज अब्दुल अजीम उमरी मदनी हफिजहुल्लाह के भी मशकूर हैं और आप के भी मशकूर हैं, आपने हमें अपना कीमती वक्त हमारे इस प्रोग्राम के लिए इनायत फरमाया। अपने मौजू का आपने अल्लाह के फजल करम से उसकी तौफीक से अच्छी तरह से हक अदा फरमाया, अल्लाह आपकी इस कोशिश को कबूल फरमाए। इसी तरह से हम तमाम अस्हाब फदीला उलमाए किराम दायान इस्लाम के भी मशकूर ममनून हैं जिन्होंने हमें अपने कीमती मशवरों से नवाजा, और हम उन तमाम भाई और बहनों के भी मशकूर और ममनून हैं जिन्होंने तलब इल्म दीन खिदमत दीन दावत दीन इल्म अमल ईमान और यकीन में इजाफे की गरज से जद्दा दावा सेंटर हय सलामा के इस कॉन्फ्रेंस में ऑनलाइन अपनी हाजिरी लिखवाई और इस तरह से हमारी हिम्मत अफजाई फरमाए हौसला अफजाई फरमाए। अल्लाह आपकी इस हाजिरी को कबूल फरमाए, आपके इस नशिस्त को कबूल फरमाए और साथ साथ में अपने उन तमाम कारकुन भाइयों का भी शुक्रगुजार हूँ, खुसूसन हमारे भाई अबू बिलाल मुनीर खालिद साहब का, अल्लाह उनको सेहत आफिस से रखे, उनके आल औलाद की हिफाजत फरमाए और उनके बड़े फर्जंद बिलाल मुनीर खालिद की भी मेरी दुआएं हैं कि अल्लाह उस नौजवान को भी अल्लाह ताला जल्द से जल्द उसके इरादे जायज इरादे और मुरादे पूरी फरमाए, सेहत आफिस से रखे। और हमारे एक और मुखलिस खैर मुखलिस और खैर जिंदी मजहूर में उनको कहता हूँ अजीज कदर भाई अबू जमील अब्दुल अलीम, ये भी हमारे साथ में दिन रात लगे हुए हैं और एक नए साथी हमारे साथ पहले भी हमारे साथ में थे जब से मदीना गए थे तो दावा सेंटर से उनका एक तरह से ताल्लुक मुक्त हो गया था, आज अल्लाह के फजल करम से वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। ब्रदर मुहंदिस मुजीब अल्लाह दोस्त है, ये माशाल्लाह मदीने में बड़ी खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह कबूल फरमाए और ऑनलाइन हमारे साथ में आज जाए हैं और हमारे पास दरमियान मौजूद हैं। जज़ाकुमुल्लाहु कुल्लकुम जमीअन कुल खैर व अहसन अल्लाहु इलैकुम रफ़अ अल्लाहु शानकुम अअज़्ज़ा अल्लाहु मक़ामकुम जअ'ला अल्लाहु अमलकुम हाज़ा फ़ी मवाज़ीन हसनातिकुम व वफ़क़कुम अल्लाहु लिकुल खैर व अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम का ऐलान करते हुए अल्लाह से दुआ करते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, हमारे साथ आइंदा कॉन्फ्रेंसों में भी जुड़ना चाहते हैं और वो अपना मोबाइल हमारे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर देखें। अभी ब्रदर हमारे बिलाल मुनीर आपको नंबर पढ़ के सुनाएंगे, जो नोट करना चाहते हैं नोट कर लें और हमारे व्हाट्सएप में व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो उसमें भी शामिल हो सकते हैं। अल्लाह ताला आपको हमें नेक तौफीक अता फरमाए। बिलाल आप कुछ कहना चाहेंगे? जी शेख, जज़ाकअल्लाह खैर अहसन जज़ा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। तो आप कुछ कहना चाहेंगे? मुजीबुल्लाह भाई ने हाथ उठाया है। जी मैंने उनको अनम्यूट कर दिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज आ रही है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। जज़ाकअल्लाह खैरन शेख मोहतरम अबू सईद इनायतुर्रहमान उस्मान हफ़्ज़हुल्लाह। वाकई आज से 2008 से पहले 2008 तक हम सब साथ में काम करते थे और अल्लाह सुबहान व तआला ने मदीना बुलवा लिया और तब से मैं मदीना में हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सेम उलमाए कराम की खिदमत मदीना में भी कर रहा हूँ। शेख मोहतरम ने कल कहा कि मुजीब भाई ऑनलाइन हो रहा है, आपके टेक्निकल असिस्टेंस की ज़रूरत है। इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ। हालांकि प्रोग्राम लाइव रहा जूम के ऊपर और फेसबुक के ऊपर,
लेकिन मैंने बैठे बैठे यहाँ से YouTube के ऊपर भी लाइव कर दिया और आप लोग उसकी लिंक देख सकते हैं। मैंने लिंक चैटिंग में भेजा हूँ, वो आप लिंक ले सकते हैं सारे लोग, तकरीबन अभी इस वक्त 42 लोग बचे हुए हैं। आप लिंक ले लीजिए और इंशाल्लाह ताला वो लिंक भी आप दे सकते हैं लोगों को, अगर जिस किसी को यूट्यूब से देखना। जजाकल्लाह खैरन व अहसनु जजा, अल्लाह ताला कबूल करे। अस्सलाम वालेकुम। जी तो जजाकल्लाह खैर मुजीबुल्लाह भाई, तो मैं इंशाल्लाह आपका लिंक भी इंशाल्लाह शेयर कर देता हूँ, लेकिन हम इंशाल्लाह जद्दा दावा सेंटर का ऑफिशियल पेज जो है हम उस पर भी अपलोड कर देंगे। और जिनको दावा सेंटर का फेसबुक ग्रुप, इंस्टाग्राम ग्रुप या यूट्यूब चैनल के बारे में मालूम चाहते हैं, तो सिर्फ जाकर अपने इन किसी भी प्लेटफॉर्म्स पर जाकर सर्च बटन में लिखें जद्दा दावा सेंटर, आपको इंशाल्लाह सबसे पहला नंबर, पहला नाम, पहला पेज या पहला चैनल या पहला जो अकाउंट होगा वो हमारा होगा इंशाल्लाह। तो आप उस उनको फॉलो कर लें। और हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप है, तो उसमें दाखिल होने के लिए आप ये तीन नंबर मैं कहने जा रहा हूँ, जो नोट करना चाहते हैं वो नोट कर लें, जो स्क्रीन से देखना चाहते हैं वो स्क्रीन से देख लें। तो पहला नंबर मैं बोलने जा रहा हूँ, मैं कोड के साथ बोलूंगा ताकि जो बाहर के मुल्कों से हमारे साथ ज्वाइन कर रहे हैं वो भी देख, वो भी मैसेज कर सके। तो +9665063-67023, +9665063-67023। दूसरा नंबर मैं बोलने जा रहा हूँ +9665075-8504, +9665075-8504। तीसरा नंबर है +9665061-2853, +9665061-2853। मैं दोबारा दोहरा देता हूँ, फेसबुक और यूट्यूब चैनल और हमारा इंस्टाग्राम के पेज में दाखिल होने के लिए आप सिर्फ जद्दा दावा सेंटर लिखेंगे तो इंशाल्लाह आप हमारे चैनल पे पहुँच देंगे। हम फेसबुक पे या यूट्यूब पे, हमारे जूम के दरस किसी एक चैनल पे हमारा लाइव जाता है इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर। मैं 2 मिनट के बाद मीटिंग बंद करने का आप सबसे दरख्वास्त करता हूं, तो जो जो एक मिनट है। जी जी हफ्ते यानी 26 जून और 27 जून और उससे अगले हफ्ते यानी 3 और 4 जुलाई को तीसरी और चौथी कॉन्फ्रेंस अल्हम्दुलिल्लाह हम फाइनल कर चुके हैं, जिनके शेड्यूल का 1-2 रोज में हम ऐलान कर देंगे इंशाल्लाह। हमारे दावा सेंटर को ज्वाइन करने के लिए हमारे ग्रुप को क्लिक करें ताकि आप तक दुरूस का शेड्यूल पहुंच सके। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे दावा सेंटर के ग्रुप को ज्वाइन करें ताकि बर वक्त आप तक दुरूस का शेड्यूल पहुंच सके। जज़ाकुम अल्लाह खैर, अस्सल अल जज़ा, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूब इलैक। अल्लाह के फजल करम से बड़े बड़े उलमाए किराम हमारे दावत पर लब्बैक कह चुके हैं और आप लोग देखेंगे कि बड़े शेखुल हदीस भी हैं अगले प्रोग्राम में हमारे साथ में, और चोटी के उलमाए किराम भी हैं जिनको देखने के लिए दुनिया तरसती है, जिनको सुनने के लिए लोग तमन्नाएं करते हैं। ऐसी हस्तियां भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी खिदमतें, उनके खिदमत से दुनिया मुतारफ है। ऐसे लोगों को हमने बुलाने की कोशिश की है और आप उनको सुनकर आपको खुशी महसूस होगी, आप खूब इस्तेफादा करेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। जी तो मैं मीटिंग को एंड करने लगा हूँ। तो जी जो साथी हमारा दरस देख रहे थे जूम पर हो गया, यूट्यूब पर हो गया या फेसबुक पर हो गया, आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे इन छोटे अमाल, हम जो अमाल कर रहे हैं, हम आपके साथ लाइव लेक्चर कर रहे हैं, इनको आगे शेयर करें ताकि हमारे भी हौसला अफजाई हो। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसनुल जज़ा।
मैं मीटिंग एंड कर रहा हूँ. सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. अगले दरस में मिलेंगे इंशाल्लाह.